article shift from a medtech firm that is Diya Doshi and Company, and she will be pursuing her industrial training in the field of private equity from Cyrus Portfolio Services Private Limited. So Riya is also a CE finalist. She has scored around 328 marks in foundation, which is a lot for like us. And she also had 7 exemptions in her intermediate examination. She has completed her articleship part like for the 18 months from KPMG, that is Big Four. And she's currently pursuing her industrial training in the domain of equity research from Nomura. Over to you guys. Over to you, Swan. Hello, everyone. A very good evening. So as Ritham mentioned, we'll be sharing a 100-day strategy for each and every subject. So agar aapne abhi tak kuch bhi padhai nahi kiya ho, so you've come at the right place, come at the right meeting here. So I'll be starting with the subject-wise weightage. As I was saying, agar kuch nahi padha, so you've come at the right place. Here from scratch, we'll tell you how to deal with each and every subject, kitna time kitne subject ko dene ka, aur wahi subject mein kitna time kitne chapters ko dene ka. So weightage of every chapter along with how are you supposed to deal with is something we'll be treating in this in today's session. Coming to accounting, I would love agar sabke paas pen and paper hai and you guys are noting down everything, because this is something which is super super important. Har ek subject ko kaise deal karna aur har ek subject ke chapter ko kaise deal karna is essentially important if you want to go, if you want to clear your foundation exams. So I would love everyone to note down whatever we have written in this slide, in this PPT, because genuinely saying it is very, very important. It will help you ahead. So this is the weightage which I have provided chapter-wise, ki kitne marks kitne chapter ko allot hote hai. ICAI ka bhi 5-10% variate ho sakta, isse zyada nahi. Majorly aap dekhenge to we have given final accounts, NPOs, company accounts and accounts for incomplete records, a 30 to 35 marks weightage. Consider these four chapters as the most important in accounting. Accounts from incomplete records, abhi abhi naya aaya hai, toh us pe obviously zyada focus karna hai. Theory will be for 10 marks. Bills of exchange, journal, ledger, the easy chapters, they'll be between 20 to 30 marks. BRS, inventory and depreciation, 20 to 30 marks, and partnership, which includes the dissolution of partner and everything that, and LLP accounts, that will be of 20 marks. So I'll give you guys 30 seconds to 1 minute. I just hope, just write everything down, note everything down, and then we'll move ahead. Just thumbs up likhna aap chat pe once you are done noting everything down. If not noting, you can take a screenshot. Screenshot as well, yeah. You guys can take a screenshot as well. Just chat pe likh do once you guys are done so that we can move ahead. Good, great. Over to you, Riya. ओके सो बहुत ज्यादा डन आ गए. लेट्स गेट टू बिजनेस लॉज, जिससे बहुत सारे फाउंडेशन के बच्चों को डर लगता है. सबसे पहले लेट मी टेल यू गाइज, ये थ्योरी थ्योरी नहीं है, प्लेन थ्योरी सब्जेक्ट नहीं है, एंड इससे डरने की जरूरत नहीं है. ऑल्दो इट्स न्यू फॉर यू, इसे बस अपने 11th 12th का कोई भी एक नॉर्मल सब्जेक्ट समझ के पढ़ना चालू करना, एंड पढ़ने के लिए कैसे पढ़ना है, कितना पढ़ना है, वो सब बट ऑब्वियसली इवेंचुअली विल टेल यू गाइज इन दिस सेशन. बट फिलहाल स्टिकिंग टू सब्जेक्ट वाइज वेटेज, जो जानना बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि ऐसा ना हो जाए कि आप किसी ऐसे चैप्टर पे बहुत ज्यादा टाइम इन्वेस्ट कर रहे हो जो आइडियली ज्यादा टेस्ट होता ही नहीं है एग्जाम में. ठीक है, तो ये बैलेंस बना के रखना बहुत जरूरी है. तो डाइविंग राइट इनटू इट, बट ऑब्वियसली आप लोगों को सबने बोला होगा कि इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है. नो मैटर कितने अमेंडमेंट्स हुए हो, क्या हुआ हो, बट इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट इज समथिंग जो आप छोड़कर नहीं जा सकते हो एग्जाम में. एंड इससे कहीं ना कहीं आपको लॉ समझ में आना चालू होगा, आपका बेस क्रिएट होगा. सो इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट विल कॉन्स्टिट्यूट 20-30% ऑफ योर एग्जाम, विच इज 20-30 मार्क्स. एंड उसके बाद के प्रेफरेंसेस में आता है सेल ऑफ गुड्स एक्ट एंड इंडियन पार्टनरशिप एक्ट. ये दोनों ही एक्ट्स बहुत ज्यादा वास्ट नहीं है, छोटे छोटे एक्ट्स है और दोनों कवर किए जा सकते हैं. सो दीज आर द टू एक्ट्स
जो आपका सेकंड मोस्ट इम्पोर्टेंट पार्ट बनाएंगे. नेक्स्ट इज कंपनीज एक्ट 2013. आपको ये इंटर एंड फाइनल दोनों में भी रहेंगे, बट कंपनीज एक्ट जो फाउंडेशन में है वो आपका बेस तैयार करेगा इंटर एंड फाइनल के सिलेबस के लिए. तो इसीलिए इसको भी बहुत अच्छे से समझना एंड इक्विवेलेंट वेट देना सोगा एंड पार्टनरशिप एक्ट के साथ साथ. The rest are Negotiable Instrument Act, LLP Act and the newly introduced Indian Regulatory Framework. Indian Regulatory Framework में आपको more or less Indian legislation system का समझाया जाएगा. Negotiable Instruments Act बहुत छोटा कर दिया है comparatively, जो कि पहले आया करता था, तो even that should be manageable. And LLP Act आप Partnership Act के alliance में पढ़ लोगे तो that should be working. Okay, I hope everyone was clear with law. So moving on with quantitative aptitude, which is maths. इससे सिर्फ उन लोगों को ज्यादा डर लगता है जिन्होंने 11, 12th में लिया नहीं होता है, to be very honest. बाकियों के लिए this seems to be piece of cake. इसमें आपका जो quantitative aptitude है, this is divided into three parts. One is business mathematics, the second is logical reasoning, and the third is statistics. सबसे ज्यादा weightage रखने वाला जो आपका portion होता है, that is business mathematics, क्योंकि इसका कंटेंट जो है ना वो बहुत ज्यादा टेस्ट होता है एग्जाम में. सो व्हेन यू सी आपका जो पहले टाइम वैल्यू ऑफ मनी हुआ करता था, विच इज नाउ रीनेम्ड विद अ फ्यू एडिशंस एज मैथमेटिक्स ऑफ फाइनेंस, दिस विल कॉन्स्टिट्यूट 12 टू 16 मार्क्स एंड ट्रस्ट मी दिस इज मैनेजेबल और आपको इसको सॉल्व करने में इंटरेस्ट भी आएगा. सो दिस इज द मोस्ट टू डू. उसके बाद आपका आएगा परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन सीक्वेंस एंड सीरीज सेट्स रिलेशंस फंक्शंस एंड देन डिफरेंशियल इंटीग्रेशन, जो बहुत सारे बच्चे फाउंडेशन में छोड़ के जाते बट फिर भी ये है एंड ये 12 से 20 मार्क का कॉन्स्टिट्यूट करता है. इसमें भी अगर मैं बोलूं तो कैलकुलस सबसे ज्यादा कम वेटेज रखता है, तो आप जो पहले के तीन थे इन्हें ज्यादा प्रायोरिटी दीजिएगा. एंड देन कम्स रेशियो एंड प्रोपोर्शन, जो सबको आता है, विच इज बेसिक मैथ्स एंड देन इक्वेशंस. सो दिस इज व्हाट कॉन्स्टिट्यूट्स योर मैथ्स इंक्लूडिंग लीनियर इनइक्वालिटीज. सेकेंड एंड द मोस्ट इंपॉर्टेंट इज लॉजिकल रीजनिंग, बिकॉज इसमें आपके एफर्ट्स कम लगेंगे कंपेयर टू द मार्क्स दैट इट विल फेच. सो दिस इज बेसिक कॉमन सेंस एंड द चैप्टर नंबर सीरीज कोडिंग डीकोडिंग डायरेक्शन टेस्ट सीटिंग अरेंजमेंट्स एंड ब्लड रिलेशंस. तो ये मैनेजेबल हो जाना चाहिए एंड दिस कॉन्स्टिट्यूट 4 to 6 मार्क्स पर चैप्टर एंड thereby concluding to 20 मार्क्स के आसपास इन द एग्जाम. देन कम्स स्टैटिस्टिक्स. स्टैटिस्टिक्स किसी किसी को बहुत ज्यादा हार जा सकता है बिकॉज ऑफ द हेवी फॉर्मूले दैट इट कंटेन्स, बट ट्रस्ट मी थोड़ा बहुत अगर आप लॉजिक लगाओगे, अगर आप सही से इसको पढ़ने की टेक्निक समझ जाओगे जो हम आगे बताएंगे आपको, तो दिस शुड बी मैनेजेबल. स्टैटिस्टिकल रिप्रेजेंटेशन ऑफ डेटा एंड सैम्पलिंग जो है, इंक्लूडिंग मेजर्स ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी एंड डिस्पर्शन मीन वगैरह, वो सब 18 से 20 मार्क्स, मतलब एक बहुत हेवी चंक इंक्लूड करेगा आपका एग्जाम का. देन कम्स प्रोबेबिलिटी एंड थियोरेटिकल डिस्ट्रीब्यूशन, जो दोनों इंटर रिलेटेड है काइंड ऑफ, जो आपके 10 से 12 मार्क इंक्लूड करेंगे. एंड देन कम्स इंडेक्स नंबर्स कोरिलेशन एंड रिग्रेशन, जो कि एक बहुत ही मिनिस्कुल पार्ट करते हैं आपके एग्जाम का. Over to you, Swani, for economics. Coming to economics, the subject which is को आप बहुत कम पढ़ोगे तो भी बहुत अच्छे मार्क्स लेके आ सकते हो. तो इट इज वेरी एसेंशियल कि आप उसे हार्ड वर्क से नहीं स्मार्ट वर्क से पढ़े. सो दिस इज द ओवरव्यू ऑफ ऑल द चैप्टर्स, कितना वेटेज है. कमिंग टू द मोस्ट इम्पॉर्टेंट चैप्टर्स इज प्राइस डिफरेंशिएशन इन डिफरेंट मार्केट्स एंड नेशनल इनकम का डिटर्मिनेशन. दीज आर द मोस्ट इम्पॉर्टेंट चैप्टर्स जो 15-15 मार्क्स का वेटेज कैरी करते हैं. एंड एज यू कैन सी देर आर बीन 5 मोर एडिशन इन बिजनेस इकोनॉमिक्स. पहले इकोनॉमिक्स एंड बीसी के साथ में होता था तो 50-50 डिवाइड हो जाता था. अभी इकोनॉमिक्स अकेला है तो माइक्रो मैक्रो सब है बिजनेस इकोनॉमिक्स में. सो 5 एडिशन जो है बिजनेस इकोनॉमिक्स में, जिसमें मैं आपको बोलूंगी कि ज्यादा फोकस करें. एज यू कैन सी डिटर्मिनेशन ऑफ नेशनल इनकम, पब्लिक फाइनेंस, मनी मार्केट, इंटरनेशनल ट्रेड एंड इंडियन इकोनॉमी, ये 5 नए एडिशन है तो उस पर ज्यादा फोकस करना इज इम्पॉर्टेंट. आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं एंड देन वी कैन मूव अहेड. मैं ना एक बार अकाउंट्स टू इकोनॉमिक्स सारी स्लाइड्स वापस दिखा देता हूँ, तो जिसको भी स्क्रीनशॉट लेना है वो आप स्क्रीनशॉट ले लो आराम से. विल वेट फॉर 10 सेकंड्स एंड देन विल बी. Yes, Ria, you can start from now.
ओके सो कमिंग टू समथिंग, जिस चीज के लिए आप सब लोग यहाँ पे हो, द 100 डेज रिविजन स्ट्रेटजी फॉर सी ए फाउंडेशन. अब इसमें आप लोगों को बताऊंगी कौन सा सब्जेक्ट कितने टाइम तक पढ़ना चाहिए, हर रिविजन में कैसे कैसे आपको अपने सिलेबस को कवर करने के प्रोबेबिलिटी को कम करते जाना चाहिए ताकि आप वो 1.5 डे में पूरा रिवाइज कर सको. तो सबसे पहले आई डिवाइडेड इनटू टू पार्ट्स, एक तो वो जिनकी क्लासेस अभी तक हो चुकी है एंड एक तो वो जिनकी क्लासेस अभी तक नहीं हुई है. सो फॉर दोज जिनकी क्लासेस अभी तक नहीं हुई है, आपको मैं मार्च 31st की डेडलाइन दे रही हूँ, लेजिट डेडलाइन दे रही हूँ कि इस टाइम तक अपने लेक्चर्स खत्म कर लेना प्लीज. एंड देन जिन जिनका हो चुका है, यू हैव अ वेरी गुड हेड स्टार्ट. तो जो मैं आपको फर्स्ट रिविजन, सेकेंड रिविजन एंड थर्ड रिविजन बताऊंगी वो आप अभी से स्टार्ट कर सकते हो. मूविंग ऑन टू द फर्स्ट रिविजन पार्ट, तो आप जब भी कोई भी सब्जेक्ट पहली बार सेल्फ स्टडी के लिए उठाओगे, नाउ द फर्स्ट रिविजन हियर मीन्स आपका लेक्चर हो चुका है पर आपने सेल्फ स्टडी अब तक नहीं की है. दिस इज द फर्स्ट टाइम जब आप खुद से वो सब्जेक्ट पढ़ना चालू करोगे. सो इस चीज के लिए आपको इन डिटेल टाइम लगेगा. आप सारे सब्जेक्ट को होल एंड सोल कवर करोगे. ट्रस्ट मी, फर्स्ट रिविजन में अभी से एग्जाम ओरिएंटेड सोचने की जरूरत नहीं है. हर टॉपिक को उतना ही वेटेज दो, हर तरीके से उसको कवर करो ताकि आपको समझ आ जाए कि क्या इंपॉर्टेंट है क्या इंपॉर्टेंट नहीं है. पहले ही रिविजन में या पहले ही रीडिंग में कुछ भी मिस आउट करने की जरूरत नहीं है. नाउ अगर अपन उसको डिवाइड करें नंबर ऑफ डेज में, तो अकाउंट्स, लॉज, मैथ्स एंड इकोनॉमिक्स, इसको आप हर सब्जेक्ट को 7-7 दिन यानी एक एक हफ्ता दोगे, जिसमें आप 6.5 डेज पढ़ोगे. कैसे पढ़ना है, बट ऑब्वियसली अब आप लोग बोलोगे कि यार ये तो हमको भी पता है कि इतना इतना टाइम देना चाहिए एंड ऑल. डोंट वरी, हम डे वाइज प्लान भी बताएंगे आपको, रुको जरा सबर करो. सो अकाउंट्स आप 6.5 दिन पढ़ोगे एंड देन उसके बाद आप एक पेपर दोगे विच 3 आवर्स का रहेगा. मैंने 0.5 डे दिया है तो आपको चाहिए आप 2-5 दे दो पेपर, ताकि आपकी बॉडी ऑलरेडी यूज टू हो जाए उस पर्टिकुलर टाइम में ना सोने की. तो यू कैन गिव योर body that head start and 6.5 plus 0.5 means 6.5 days aap puri tarike se har chapter ko padhoge, uska study material, notes, RTP, MTP, PYQ, agar scanner padhna hai, scanner available hai and possible hai especially for MCQ related subjects, but with a disclaimer ki aap logo ka subject jo syllabus hai wo change hua hai, to scanner aapke jo hai wo outdated ho jayenge. To please don't waste time reading those चैप्टर्स फ्रॉम द स्कैनर जो आपके लिए रेलिवेंट ही नहीं है. तो बहुत सिलेक्टिव चॉइस करके स्कैनर पे जाना. अदरवाइज इफ यू आर स्टिल कंफ्यूज, डोंट फॉलो द स्कैनर. स्टडी मटेरियल, नोट्स, आरटीपी, एमटीपी, पीवाईक्यू शुड बी इनफ. सेकेंड रिविजन पे जब आप आओगे, तो जब आपने 6.5 दिन में सारे सब्जेक्ट्स कर लिए हैं, तो आपको एक ब्रॉडली अंडरस्टैंडिंग है कि किस सब्जेक्ट में आपका हैंड है, किस सब्जेक्ट में आपको थोड़ा डर लग रहा है. तो अब जब आप दूसरे रिविजन पे आओगे ना, तब आप कोशिश करोगे कि वो जो 6.5 डेज में किया था, अब आप उसको 4.5 डेज में कवर करने की कोशिश करोगे. और सेकेंड रिविजन में आप पेपर सॉल्विंग पे ज्यादा ध्यान दोगे, आप टाइम मैनेजमेंट पे ज्यादा ध्यान दोगे. आप देखोगे कि ठीक है, ये चीजें पढ़नी है, मुझे समझ आ गई, वेरी वेल, लेकिन अब इसे राइट कैसे करना है, इसे लिखना कैसे, इसे वर्ड्स में कैसे पुट करना है, वो चीज आप पे, वो चीज आपका फोकस रहेगी सेकेंड रिविजन में. सो सेकेंड रिविजन 4.5 डेज फॉर स्टडीइंग ईच सब्जेक्ट एंड 1 डे That is, अगर आपको चाहिए तो एक दिन सेकेंड हाफ में एग्जाम दे दो, दूसरे दिन सेकेंड हाफ में दे दो, या इफ यू फील आपको एक ही दिन में सुबह एक पेपर और शाम में एक पेपर देना है, वैसे देना है तो वैसे दे दो. एंड देन द थर्ड रिविजन, जो कि आप और 1.5 डे से कम कर दोगे, विच विल बी 3 डेज फॉर रीडिंग एंड अंडरस्टैंडिंग ईच सब्जेक्ट एंड देन 0.5 डे विच इज अगेन पेपर सॉल्विंग. नाउ When you do your second revision, try marking कि कौन सा ज्यादा important है, कौन सा ज्यादा important नहीं लग रहा है. So आपको ABC analysis करना है आपके खुद के लिए, या star marks वाली method follow करनी है, whatever feels right, उसे कर दो. And then जब third revision में आप आओगे, don't go over reading the study material again and again, या वापस वही questions. It's not necessary. Third revision में if you want theory पढ़ने से अच्छा, now start focusing on questions. Question के through अपना revision करो. So फॉर एग्जाम्पल लॉ का एक एक प्रोविजन पढ़कर आपके दिमाग में कुछ नहीं बैठेगा, लेकिन वही प्रोविजन जब आप एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चंस में पढ़ोगे, तो यू विल अंडरस्टैंड इस प्रोविजन का एप्लीकेशन कैसे होता है. एंड बिकॉज आप लॉ के आंसर्स इस तरीके से स्ट्रक्चर्ड होते हैं कि आपका प्रोविजन उसमें रिवाइज हो जाएगा. नाउ अ वेरी इंपॉर्टेंट डिस्क्लेमर, ये जो 3 रिविजन है, इसमें आपको अगर लगता है कि आप सिर्फ एक ही सब्जेक्ट पूरा दिन नहीं पढ़ सकते हो, सो दिस इज जस्ट रिकमेंडेटरी. व्हाट यू कैन डू इज 6.5 दिन अकाउंट्स के लिए और 6.5 दिन लॉ के लिए दिए. फॉर एग्जांपल इफ यू फील आप पूरे 6.5 दिन एक साथ अकाउंट नहीं कर सकते हो, सो देन 6.5 दिन प्लस 6.5 दिन कर लो, 13 दिन में आप अकाउंट्स एंड लॉस दोनों खत्म कर दो. तो हाफ डे डिवाइड करना है व्हाटसोएवर. सो दिस इज जस्ट अ रिकमेंडेशन. इसको किस तरीके से मॉडिफाई करना है, दैट इज टोटली अप टू यू.
एंड देन थर्ड रिविजन के बाद, बट ऑब्वियसली आपका आएगा फाइनल वाला रिविजन जो रहेगा 1.5 डे का. तो बिकॉज आपको आदत हो गई अब धीरे धीरे अपना टाइम रिड्यूस करने की, तो आई थिंक 1.5 डे शुड बी इजीली मैनेजेबल फॉर यू गाइज. That was a great recap of the everything. Okay, so coming to accounts, ki accounts kaise karna hai? I have noted down day 1, say day 6.5 ka pura timetable, ki aapko kaun sa chapter kab padhna hai, kaun sa kab nahi padhna hai. The mixture I have raised here is ek difficult chapter aur ek easy chapter. So say final accounts अगर आपने day one पे लिया तो उसके साथ आप journal ledger ले सकते हो. See, this is my opinion, आप अपने हिसाब से ये modify कर सकते हो. We are not anywhere saying कि आपको ऐसे ही पढ़ना है. We are giving you the best possible way कि आप ऐसे पढ़ सकते हो. But of course, जैसे रिया ने बोला कि आप accounts law साथ में ले सकते हो, एक theory, एक practical, दो theory, आपको जैसे जमा वैसे कर सकते हो. But considering कि अभी से 100 days बाकी है, dividing every सब्जेक्ट का फर्स्ट रिविजन फॉर 6.5 डेज इज आवर मेन एम. कमिंग टू अकाउंट्स, डे 1 में फाइनल अकाउंट्स और जर्नल लेजर लिया. आई विल वांट कि आप हर एक चैप्टर के हर एक सब मॉड्यूल का सॉल्व करें. एंड व्हेन आई से सॉल्व, इट इज सॉल्विंग. वी आर गिविंग यू 6.5 डेज फॉर एंटायर अकाउंट्स. दैट डजंट मीन कि मैंने ये एक सम देख लिया, उसके एडजस्टमेंट्स पढ़ लिए, मुझे आता है. दैट इज नॉट हाउ अकाउंट्स इज. अगर आप ऐसे अभी अकाउंट्स पढ़ोगे तो आप पेपर में अच्छे से नहीं लिख पाओगे. सो दैट इज नॉट हाउ अकाउंट्स इज मेंट टू बी स्टडीड. अकाउंटिंग अगर अच्छे से प्रैक्टिस करना है तो वो लिख के ही प्रैक्टिस करना पड़ेगा. दैट विल इन्वॉल्व सॉल्विंग ऑल द सम्स जो मॉड्यूल में दिए हैं. मैंने बहुत बार ये बोला है और मैं इधर भी बोलूंगी कि मॉड्यूल आपकी गीता है. मॉड्यूल के हर एक सम अगर आपने सॉल्व कर दिए तो आपको क्लासेस की नोट्स या फिर हेवायर जगह घूमने की जरूरत नहीं है. मॉड्यूल इज सुपर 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 इम्पॉर्टेंट व्हेन इट कम्स टू अकाउंट्स. व्हेनेवर यू आर सॉल्विंग हर एक सम, आप खुद ट्राई कीजिए सॉल्व करने का. और अगर आप अटक गए कहीं भी, मेक श्योर दैट वहां आप रेड मार्क कर ले फर्स्ट रिविजन में ही अकाउंट्स की, कि हाँ मैं यहाँ अटक गया था. बिकॉज ईच सम व्हेन इट कम्स टू बिग सम्स हैव डिफरेंट डिफरेंट एडजस्टमेंट्स. वो अगर एडजस्टमेंट्स आपको ना समझी हो तो वहां एक रेड पेन लेके वहां मार्क कर दीजिए कि ये मुझे नहीं समझा. रीजन बीइंग कि आप अपने फर्स्ट रिविजन में आपको नहीं समझा, आपने सोल्यूशन देखा, आपको समझ गया, आपने सॉल्व कर दिया. बट सेकेंड और थर्ड रिविजन में आपके पास इतना टाइम नहीं होगा कि आप पूरे सम्स वापस करें. तब भी आपको सिर्फ आपने जो रेड मार्क किया था वो एडजस्टमेंट्स एक बार ओवरव्यू करने हैं. सेकंड, आप जब सम सॉल्व करोगे, थोड़े सम्स आपको इजी लगेंगे, आप इजीली सॉल्व कर सकोगे. थोड़े सम्स में आपको समझ ही नहीं आएगा कैसे सॉल्व करें. तो तब भी ऑफकोर्स फर्स्ट रिविजन है, आपके पास टाइम है, तो यू कैन गो टू द सोल्यूशन, यू कैन गो थ्रू द एंटायर सोल्यूशन कि ये कैसे सॉल्व किया. एंड देन खुद से सॉल्व करोगे. और तब भी जब भी आपको पता चला कि ये मुझे फर्स्ट रिविजन में नहीं जमा था ये क्वेश्चन, उसको वहां रेड मार्क करोगे एंड लिखोगे फॉर सेकंड रिविजन. सो फर्स्ट रिविजन में पूरा मॉड्यूल सॉल्व करना है, जो एडजस्टमेंट्स नहीं जमे उसे रेड मार्क करना है, जो क्वेश्चन आपको नहीं समझे वो आपको रेड मार्क करना है. सो दिस इज हाउ यू विल गो फॉर द फर्स्ट रिविजन. एज आई हैव सेड, दे हाईलाइट योर वीकनेसेस एंड अकाउंट्स करो ऑडिट नाइट. आपको नहीं समझ रहा है, रेड मार्क करो और हर एक सम सॉल्व करो. फर्स्ट रिविजन में समझो कि अगर आपने मॉड्यूल के हर एक सम सॉल्व किए तो आप बाकी बच्चों से कितने आगे हो. के मैंने एक बार ICAI की पूरी मॉड्यूल सॉल्व कर दिया. नथिंग मोर. आई मीन दिस इज द बेस्ट यू कैन डू. सेकेंड रिविजन में आपने जो रेड मार्क किए हैं उसको एक बार गो थ्रू करें. आपने जो रेड मार्क डिफिकल्ट सम किए थे कि हाँ ये मुझे फर्स्ट रिविजन में नहीं समझा, उससे बैठ के वापस सॉल्व कीजिए. डोंट गो थ्रू द सोल्यूशन इन द सेकेंड रिविजन. इफ यू हैव मार्क्ड इट एज रेड मार्क्ड इन द फर्स्ट रिविजन, देन सेकेंड रिविजन में वो रेड मार्क्ड वाले सम को वापस सॉल्व करो. ओनली देन यू विल हैव दैट कॉन्फिडेंस कि हाँ अभी मेरे को ये जम रहा है. या फिर यू विल गेट टू नो दैट या योर आई एम लैगिंग मोर, हैव टू मेक श्योर दैट आई पुट इन मोर एनर्जी इन टू दिस पर्टिकुलर चैप्टर और दिस पर्टिकुलर सम. फर्स्ट रिविजन में एंड में, मतलब वंस यू आर डन विद द एंटायर 6 डेज, आपने हर एक चैप्टर सॉल्व कर लिया है, लास्ट 0.5 डे में मैं हम सबको रेकमेंड करूंगी कि एक पेपर जरूर सॉल्व कीजिए फर्स्ट रिविजन में. बिकॉज आपको आपकी राइटिंग स्पीड पता चलेगी, आपको पता चलेगा कि आप कैलकुलेशन में कहाँ लैग कर रहे हो, कहाँ नहीं, आप कहाँ अटक रहे हो, कहाँ नहीं. कीप अ टाइमर कि इतने घंटे में मुझे ये सॉल्व करना है. बट
फर्स्ट रिविजन में एक 100% एक आपको पेपर सॉल्व करना ही है. सेकेंड रिविजन में आफ्टर यू आर डन विद सॉल्विंग योर रेडमार्क्ड सम्स एंड एडजस्टमेंट्स, गो थ्रू द आरटीपी एंड एमटीपीज. आई विल नॉट रेकमेंड कि आप बैठो और सॉल्व करो आरटीपीज और एमटीपीज, बट एटलीस्ट गो थ्रू इट, बिकॉज बहुत बार रिविजन टेस्ट पेपर्स एंड मॉक टेस्ट पेपर्स में ऐसे एडजस्टमेंट्स दिए होते हैं जो आपने पहले कभी नहीं देखे होते. तो आप एक बार देखोगे तब आपको समझेगा कि ये तो कुछ अलग ही पूछा है इंस्टीट्यूट ने. सो आई विल रेकमेंड कि प्लीज गो थ्रू द आरटीपीज एंड एमटीपीज इन योर सेकेंड रिविजन. एंड व्हेन यू हैव योर थर्ड रिविजन, देन आई हैव हाईलाइटेड इट 100 टाइम्स एंड आई विल हाईलाइट इट मोर कि टेस्ट सीरीज इज सुपर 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 इम्पॉर्टेंट व्हेन इट कम्स टू प्रैक्टिकल सब्जेक्ट्स. अगर आप लिखोगे नहीं, अगर आप टेस्ट सीरीज सॉल्व नहीं करोगे, अगर आप आरटीपीज एमटीपीज गो थ्रू नहीं करोगे, अगर आप मॉड्यूल के सम सॉल्व नहीं करोगे, सो प्रैक्टिकल पेपर्स विल बी वेरी डिफिकल्ट टू क्रैक. एंड अकाउंट्स इज समवेयर, वहां एग्जेम्पशन इज सुपर इजी. आई मीन आई एम नॉट किडिंग, अगर आपकी डे वन से अच्छी प्रैक्टिस है, आपने डे वन से हर चीज का प्रॉपर ध्यान रखा है, तो अकाउंट्स में 60+ लाना इज नॉट डिफिकल्ट. एंड एज आई मेंशन योर प्रैक्टिस प्रैक्टिस एंड प्रैक्टिस, मेक श्योर यू प्रैक्टिस अकाउंट्स एंड कैलकुलेटर के साथ आपका, आई मीन इफ यू आर कंपेटेबल विद एक कंपनी का कैलकुलेटर, तो प्लीज वही आप फर्स्ट रिविजन में भी यूज करोगे, सेकेंड रिविजन में भी यूज करोगे, थर्ड रिविजन में भी यूज करोगे, और एग्जाम में भी वही कैलकुलेटर यूज करना है. एक ही कंपनी का कैलकुलेटर पकड़ो और वही यूज करना है. प्लीज डू नॉट चेंज योर कैलकुलेटर्स. सो दिस इज हाउ यू टू गो थ्रू अकाउंट्स. एंड इसमें ट्रस्ट में आप, मैंने जैसे बोला है उस वो तरह से आप गए, तो ट्रस्ट मी एग्जेम्पशन इज ओके. सो ऑल द बेस्ट एंड ओवर टू यू रिया. ओके सो लॉ, आई नो लॉ टायर्सम हो सकता है पढ़ने के लिए, बट देन करना पड़ेगा यार, नो चॉइस. बट सुहानी ने इतने प्यार से एक्सप्लेन किया ना, मुझे पूरा अपना सीए फाउंडेशन का प्रिपरेशन वाला फेज याद आ गया. तो इस पे एक शेर तो बनता है यार, मैं ओवर शेयर ना, ऐसा नहीं हो सकता. सो लक्ष्य बड़ा बनाकर खुद पर विश्वास कर, लक्ष्य बड़ा बनाकर खुद पर विश्वास कर, मंजिलें चारों तरफ है रास्तों की तलाश कर. और वही रास्ता बताने के लिए वो 100 डे स्ट्रेटेजी में 6.5 डेज में किस दिन क्या पढ़ना है वो लेकर हम लोग आए हैं. सो डे वन में मैंने इसमें पेज वाइज देखा, बिकॉज सी आई एम समवन जो पढ़ाई चालू करने से पहले ना कितने पेजेस का चैप्टर है वो देखती हूँ. मेरे से नहीं पढ़ा जाता अगर पेज चैप्टर शुरू करते से वो 50-60-70 पेजेस का निकले, I'm like, मैं नहीं पढ़ पाऊंगी. सो आई नीड टू ब्रेक इट डाउन. तो मैंने ये जो स्ट्रेटेजी बनाई है ये मैंने भी फॉलो करी थी. सो दिस इज समथिंग जो मैंने एक कैप रखा है, अप्रोक्स कैप, कि आपका एक दिन में ना 100 पेजेस के ऊपर पढ़ना ना हुए. अब 100 पेजेस पर हॉ मत करने लगना, 100 पेजेस तो पढ़ने पड़ेंगे, ठीक है. सो डे वन में आप इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के पहले 4 यूनिट्स पढ़ोगे. ये मैंने ऊपर इसलिए रखा है, फर्स्ट ऑफ ऑल अपन ने देखा था कि इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट सबसे ज्यादा वेटेज रखता है. तो जब भी आप आपका नया सब्जेक्ट कोई भी चालू करते हो तो इनिशियली ये होता है कि आप में बहुत जोश होता है चालू करने का, और अगर उस टाइम पे आप वो चैप्टर पढ़ोगे ना जो सबसे ज्यादा वेटेज रखता है, देन आपका वो जोश सही तरीके से चैनलाइज भी होगा. सो जो इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के पहले के 4 यूनिट्स है, दैट विल सेट योर बेस कॉन्ट्रैक्ट को लेकर, इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के बेस को बनाएगा आपके. और उसके बाद में आप डे टू में, क्योंकि आपने कल वो चीजें पढ़ी है तो आप आगे वाली चीजें से रिलेट कर पाओगे. ये दोनों, ये सारे यूनिट्स जो है वो एक दूसरे से लिंक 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 होते जाएंगे. तो बिकॉज आपने इनिशियल शुरू शुरू में अभी जस्ट पढ़ा ही था तो आपके दिमाग में वो फ्रेश रहेगा, एंड देन आपको वो आगे आने वाले यूनिट्स समझ में आने लगेंगे. एंड जैसे जैसे आपको वो चीजें समझ आने लगेगी आपका अपने आप कॉन्फिडेंस बिल्ड होगा. देन डे टू में आप बचे हुए यूनिट्स करोगे, डे थ्री में आप सेल ऑफ गुड्स एक्ट पूरा खत्म करोगे. नाउ व्हेन आई से पूरा खत्म करोगे, आप स्टडी मटेरियल, अगर आपको स्टडी मटेरियल सही लगता है, टू बी वेरी ऑनेस्ट, तो ही करना, बिकॉज कुछ लोगों के लिए लॉ डिफिकल्ट हो सकता है पढ़ने में, इंटरप्रेट करने में. बट व्हेन आई से कि स्टडी मटेरियल से शायद ही पढ़ना, और अगर आप फिर सोच रहे हो कि यार फिर तो फैकल्टी की बुक से पढ़ लेता हूँ, बट ट्रस्ट मी, फैकल्टी की बुक इज ऑल्सो कट पेस्ट कॉपी पेस्ट ऑफ मॉड्यूल ओनली, जस्ट इन अ स्ट्रक्चर्ड एंड अ कलरफुल एंड ब्यूटिफाइड मैनर. बट आपको अगर वो सूटेबल लगती है तो आप उससे पढ़ लेना, नो वरीज, लेकिन पढ़ लेना. एंड देन जब आप पढ़ोगे साथ ही साथ मॉड्यूल के इलस्ट्रेशंस रेफर कर लेना. जब आप इलस्ट्रेशंस पढ़ लेते हो ना तो आपको वो लॉ क्या कहना चाह रहा है वो और अच्छी तरीके से समझ आता है. सो डू नॉट एवर स्किप द इलस्ट्रेशंस.
साथ साथ अगर आप राइटिंग प्रैक्टिस कर पाओ फर्स्ट डिविजन में, आई वुड रिकमेंड इट अ लॉट, क्योंकि आपको समझ आएगा, सिर्फ पढ़ने से आपके वो समझ नहीं आएगा कि उसको लिखना कैसे. ऐसा हो सकता है कि आपको प्रोविजन समझ आ गया है, लेकिन कौन से क्वेश्चन पे कहाँ अप्लाई होगा और उसको कैसे मैं बोलूँ, लीगल लैंग्वेज में कैसे लिखूँ अपना. व्हेन आई से लीगल लैंग्वेज, इट्स नॉट कंपल्सरी टू राइट लीगल लैंग्वेज ओनली, आपको बस कीवर्ड्स यूज करने पड़ेंगे कुछ कुछ, बट देन ये भी आना चाहिए. तो इसीलिए साथ साथ एक बार लिखने की प्रैक्टिस कर लेना. मॉड्यूल के पीछे जो प्रैक्टिकल, अपने जो थ्योरेटिकल क्वेश्चंस होते हैं, विच आर द मोस्ट इम्पॉर्टेंट, इलस्ट्रेशन से भी ज्यादा इम्पोर्टेंस वो रखते हैं, बिकॉज वो काइंड ऑफ समराइज कर देते हैं पूरे चैप्टर के इम्पोर्टेंट एरियाज को. तो उसे बिल्कुल मिस आउट मत करना. RTPs, MTPs, as Suhani said, I wouldn't recommend you to write, but then just read it, क्योंकि उससे भी कहीं ना कहीं वापस वो provisions आपके दिमाग में होते रहेंगे repeat. So Sale of Goods Act आप पूरा day 3 में complete करोगे, trust me वो उतना बड़ा नहीं है, हो जाएगा. And complete आप पूरा पूरा साथ में complete करोगे, एक साथ वो पूरा Sale of Goods Act उठा के side रखोगे. And then Indian Partnership Act आप next day पे करोगे, जिसमें 3 ही units है. अब उसके against आप, उसके बाद में आप डे 5 पे कंपनीज एक्ट करोगे एंड इंडियन रेगुलेटरी फ्रेमवर्क करोगे. इन दोनों को मैंने साथ में इसलिए रखा है बिकॉज एक एक एक्ट एक एक दिन में पढ़ने के बाद आपका दिमाग थोड़ा सा हेवी हो जाएगा. एंड कंपनीज एक्ट सॉर्ट ऑफ इम्पॉर्टेंट भी है, एंड इंडियन रेगुलेटरी फ्रेमवर्क बहुत छोटू सा चैप्टर है, बहुत ईजी सा है. सो आप जब ये दोनों एक साथ पेयर कर लोगे ना, तो आपका दिन थोड़ा चिल रहेगा एंड देन समझ भी आ जाएगा, क्योंकि एंड एंड में आते आते 6.5 दिन के लेथार्जिक हो जाता है शेड्यूल. एंड देन डे 6 पे आप नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट्स एक्ट एंड LLP एक्ट करके अपने लॉ को एंड करोगे. नाउ जब मैं बोल रही हूँ ये सब पढ़ना है, तो ये सब पढ़ते वक्त आपको कुछ चीजें ध्यान रखनी है. ये चीजों में क्या रहेगा, सबसे पहले जैसा मैंने शुरू में बोला था कि लॉ इज नॉट अ थ्योरी सब्जेक्ट, सो प्लीज डोंट ट्राई टू मग इट अप. आपको रट्टा मारने की जरूरत नहीं है. आप क्या कर सकते हो कि जब जब आप पढ़ रहे हो किसी भी प्रोविजन को, टुकड़ों में तोड़ो उसको, उसके टुकड़े करो, एंड देन ट्राई एंड इंटरप्रेट दोस पर्टिकुलर पार्ट्स ऑफ प्रोविजंस. ये नॉट विदस्टैंडिंग मतलब क्या होता है, ओके नॉट विदस्टैंडिंग व्हाट, अच्छा ये इसका इंपैक्ट इसीलिए होता है, इसीलिए ये बोल रहा है कि इसको साइड रख दो क्योंकि ये शायद एक्सेप्शन है. ऐसे टुकड़ों में तोड़ तोड़ के विद एग्जाम्पल्स जब आप पढ़ोगे, तो वो ऑटोमेटिकली आपके दिमाग में रजिस्टर हो जाएगा. बिकॉज ट्रस्ट मी, लॉ इज अ सब्जेक्ट जो काइंड ऑफ कॉमन सेंस से रिलेट करता है. आपको पता है क्या गलत है क्या सही है, आपको बस उसको एक लीगल लैंग्वेज में और एक प्रोविजन के साथ बैक करते हुए आंसर करना है. एंड व्हेन आई से लीगल लैंग्वेज में आंसर करना है, मैंने जैसे हाईलाइट किया था, यू डू द एग्जामिनर वोंट टेस्ट यू ऑन हाउ वेल यू राइट लीगल लैंग्वेज. जैसे आपको लॉ नहीं बनाना है खुद से, आपको सिर्फ जब आप पढ़ रहे हो आपको आइडेंटिफाई करना है ऐसे क्या कीवर्ड्स है. इट्स नॉट लाइक कि आप कॉन्ट्रैक्ट को अग्रीमेंट लिख दोगे और आपको मार्क्स मिल जाएंगे, नहीं, इट डजंट वर्क लाइक दैट. जहां कॉन्ट्रैक्ट लिखना है आपको कॉन्ट्रैक्ट ही लिखना पड़ेगा. तो ये जो कीवर्ड्स होते हैं इन पे थोड़ा ध्यान देना. जब आप पढ़ रहे हो आपको लग रहा है कि शायद ये मैं मिस आउट कर दूंगा, तो उसको हाईलाइट कर देना. एंड जब आप आंसर लिखोगे तो ट्राई कि आप जो एकदम मेन मेन इंपॉर्टेंट वर्ड्स है आप उसको अंडरलाइन करते चलो. देन मिस्चीफ रूल. नाउ क्योंकि मैंने बोला आपको कि वो थ्योरी सब्जेक्ट नहीं है, उसका सेंस होता है, तो मिस्चीफ रूल क्या करता है ना, मिस्चीफ रूल आपको बताता है कि कोई भी लॉ एग्जिस्टेंस में क्यों आया. किसी भी लॉ के एग्जिस्टेंस में आने की वजह जब आपको समझ आ जाएगी ना, तो आपको समझ आ जाएगा कि वो किस चीज को किस चीज से प्रोटेक्ट करने के लिए बनाया गया है. एंड जब आपको पता रहेगा द कॉज, द रीजन बिहाइंड एग्जिस्टेंस ऑफ दैट लॉ, तो आपको और ज्यादा अच्छे से समझ में आने लगेगा. मोस्ट ऑफ द फैकल्टीज बिफोर स्टार्टिंग एनी ऑफ देयर एक्सप्लेनेशन जनरली कवर दिस पार्ट. तो आई थिंक इस पे एकदम एग्जाम ओरिएंटेड ध्यान मत देना, पर आपके सेल्फ इंटरेस्ट के लिए आपको चाहिए तो आप उस चीज के पीछे का रीजन जान सकते हो. Now, जब भी आप पढ़ रहे हो प्लीज ट्राई कि आप अपने अपने नोट्स बनाओ, क्योंकि लॉ बहुत वास्ट हो जाएगा जब आप 1.5 डे में पढ़ना चाहोगे. उसके लिए आपको जरूरत पड़ेगी कहीं ना कहीं अपने नोट्स की. अब बाय नोट्स आई मीन या तो आप ICI मॉड्यूल से जो आपको की प्रोविजंस लग रहे हैं, की पॉइंटर्स लग रहे हैं, या तो वो लिख दो, या जो मैं किया करती थी सेक्शन लिस्ट बनाना वो बना लो. सेक्शन लिस्ट में व्हाट आई यूज टू डू इज आई जस्ट क्विकली एक्सप्लेन यू कि कैसे बनती है सेक्शन लिस्ट. आप एक कॉलम बनाओगे सेक्शन नंबर का, दूसरा बनाओगे सेक्शन के नाम का. अब सेक्शन का नाम आपको वो नहीं लिखना है जो सेक्शन के बेयर एक्ट में दे रखा है, उसका नाम कुछ इस तरीके से रखो जिससे आपको समझ आ जाए कि वो प्रोविजन में क्या बोला है. ठीक है, जैसे राइट्स ऑफ पार्टनर, अगर फॉर एग्जाम्पल इट इज राइट्स ऑफ पार्टनर इन द सेक्शन एज वेल, बट अगर मान लो उसका था कुछ रिलेटेड टू something related to anything else, but आपको लग रहा है कि rights of partner अगर मैं इसका नाम लिखूंगा तो it will directly imply कि क्या क्या है provision में. तो आपको अगर वो नाम suitable लगता है तो वो नाम लिख लो, and then आगे एक summary में सिर्फ bullet points बना के फटाफट वो provision में क्या है उसको highlight कर दो. and then वो 1.5 days में trust me आपको सिर्फ आपकी खुद की section book देखनी रहेगी और कुछ नहीं, and then you'll be able to recollect everything.
इसके अलावा व्हाट यू कैन डू इज ऑल्दो सेक्शन नंबर लिखना जरूरी नहीं होता है, पर अगर आपको लग रहा है कि हाँ दैट डेफिनेटली मार्क्स अ गुड इम्प्रेशन ओनली व्हेन रिटन राइट, तो अगर आपको सेक्शन नंबर कॉन्फिडेंटली नहीं पता है तो उसे मत लिखना, बट अगर आपको फिर भी याद करना है एंड यू फील दैट यू हैव द कैपेसिटी टू डू इट, तो आप एक ऑडियो रिकॉर्ड कर सकते हो जिसमें आप सेक्शन नंबर बोल रहे हो और वो सेक्शन में जो मैंने बताया आपको समझ आता है कि उसका एक शॉर्ट डिस्क्रिप्शन, राइट्स ऑफ पार्टनर, रिस्पॉन्सिबिलिटीज ऑफ पार्टनर, उस सेक्शन में क्या बोला हुआ है, अगर आपको वो कुछ चाहिए तो वो बोल देना उसके साथ. एंड देन जब भी आपका लीजर टाइम हो, आप रिलैक्स करना चाह रहे हो, जस्ट गो थ्रू एंड लिसन दैट, तो आपका ब्रेन सबकॉन्शियसली वो चीजें याद करना चालू कर देगा. सो दैट इज समथिंग दैट आई फील इज इम्पॉर्टेंट. एंड द लास्ट बट द मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट इज राइटिंग प्रैक्टिस. लॉ सिर्फ पढ़ने से नहीं समझ आएगा, नहीं लिख पाओगे. एग्जाम में जाके आपका ये हाल होगा कि हाँ मुझे पता है इसको क्या लिख रहा है, इसका आंसर क्या है, लेकिन इसे मैं लिखूं कैसे, इसे मैं एक्सप्लेन कैसे करूं, ये चीज में बहुत लोगों को डिफिकल्टी होती है. एंड ट्रस्ट मी दैट इज वन ऑफ द रीजन कि लोगों के लॉ में मार्क्स अच्छे नहीं आते हैं. व्हेन आई से दिस आई स्टैंड हियर विद 85 आउट ऑफ 100 मार्क्स इन लॉ. एंड ट्रस्ट मी राइटिंग प्रैक्टिस इज समथिंग दैट हैज हेल्प्ड मी अ लॉट. आपके खुद के नोट्स बनाना इज ऑल्सो अ पार्ट ऑफ राइटिंग प्रैक्टिस. सो जब भी आप बना रहे हो, आप राइटिंग प्रैक्टिस आप किस तरीके से कर सकते हो, आपको चाहिए तो आप खुद से कोई क्वेश्चन लिख के रखना चालू कर दो, लिखकर सॉल्व करना चालू करो किसी क्वेश्चन के आंसर्स. या द मोस्ट दैट द बेस्ट थिंग दैट कुड हैपन इज जो 0.5 डे आपको दिया हुआ है उसमें आप राइटिंग प्रैक्टिस शिद्दत से करो. बहुत लोग हैं जिनको लिखने में आलस आता है और वो लॉ का पेपर नहीं लिखते हैं. आई हैव सीन माई फ्रेंड्स नॉट राइट लॉ का पेपर एंड देन स्ट्रगल इन द एग्जामिनेशन. सो इसीलिए आई वुड रियली हाईलाइट द इम्पोर्टेंस ऑफ टेस्ट सीरीज हियर. एंड As I said, रास्तों की तलाश कर, we are again here as guardians helping you through the test series that Chartered Studies has launched, which Rhythm will explain further. But trust me, writing practice is the most important thing. Over to you, Rhythm. Yeah, thank you, Riya. So, जैसे रिया ने बराबर तरीके से बताया है कि rightly she rightly explained about the importance of test series, right? तो test series तो लिखनी है, हर subject के लिए हमें लिखनी है. So, we have got you covered. Chartered Studies is launching its CA Foundation Lakshya Batch for June 2024. इसके अंदर हमारे हम हर सब्जेक्ट के लिए छह टेस्ट सीरीज होगी. लाइक दो हाफ सिलेबस टेस्ट होंगे, दो फुल सिलेबस टेस्ट होंगे और दो MTBs होंगी जो ICAI की थ्रू लॉन्च होती है, प्लस चेकिंग हमारे थ्रू प्रोवाइड की जाएगी. सो इन टोटल देर विल बी 6 टेस्ट पर सब्जेक्ट, प्लस मैथ्स और इकोनॉमिक्स के लिए जो MCQ के प्रैक्टिस क्विजेस भी हम लोग रखेंगे. उसके साथ साथ द एडिशनल बेनिफिट दैट यू विल गेट आफ्टर एनरोलिंग इन दिस बैच, इसकी पर्सनल वन ऑन वन मेंटोरिंग भी होगी. हर वीक आपका एक मेंटोर सेशन रखा जाएगा विद अ मेंटोर जो आपके डेली प्रोग्रेस को मॉनिटर करेगा. जहां उसे लगेगा कि यहां कुछ इंप्रूवमेंट की रिक्वायरमेंट है वो आपको वहां हेल्प करेगा. जैसे अभी इस सेशन के अंदर हमने आपको 6.5 डेज का शेड्यूल बना के दे दिया, बट अगर अपन ने डे वन पे हमसे ये नहीं हुआ या ये प्रॉब्लम हमने फेस की है, डिफिकल्टी हमने फेस की है, सो अभी हम तो पहली बार फाउंडेशन कर रहे हैं ना, सो हमने अभी तक क्लियर किया नहीं, तो हमें मालूम नहीं है कि वहाँ क्या करना है. अगर कोई डिफिकल्टी आ रही तो सॉल्व कैसे करते हो, इंस्टेड ऑफ ट्राई टेस्ट मतलब ट्राई करने के बजाय हमारे पास एक मेंटोर रहेगा जो आपको गाइड करेगा कि वो डिफिकल्टी को सॉल्व कैसे करें, उससे आगे कैसे फीस में जाओ और वो सक्सेसफुल 6.5 डेज को सक्सेसफुल कैसे माना. सो दिस विल बी लाइक बहुत ही क्रॉसा शेड्यूल है. द शेड्यूल इज रिकमेंडेटरी. अगर आप इसी प्रोसेस के साथ जाते हो तो आप सारे टेस्ट टाइमली कंप्लीट करोगे, बट आप टेस्ट कोई भी दिन इरिस्पेक्टिव ऑफ एनी शेड्यूल आप टेस्ट दे सकते हो और आप अपलोड कर सकते हो ऑन द वेबसाइट. सो जो इस बैच का प्राइस है दैट इज 2000, बट अगर आप ये दो दिन के अंदर रजिस्टर करते हो सो यू विल गेट अ डिस्काउंट ऑफ 500 बाय अप्लाइंग द कोड CA500. ये कोड दो दिन के लिए वैलिड रहेगा एंड ओनली फॉर द फर्स्ट 200 स्टूडेंट्स. तो जो भी CA500 कोड यूज करेगा उसको 500 का डिस्काउंट मिलेगा. सो ये एक बेसिक सा शेड्यूल है कि फोर्थ को आप फर्स्ट टेस्ट दो अकाउंट का, सिक्स्थ को लॉ का फर्स्ट, एट्थ को मैथ्स का फर्स्ट और टेंथ को इको का फर्स्ट. एंड दिस वे वी हैव फेस्ड द होल बैच इनटू फोर पार्ट्स, जहाँ पे फर्स्ट टेस्ट अपना होगा कम्प्लीट ऑन 10th, सेकेंड सीरीज विल बी कम्प्लीटिंग ऑन 20th and the third series will be completing on 5th of April and the 5th will be as per the ICAI thing. Matlab jab bhi unka MTP launch hoega tab khatam hoega. Same wohi 2000 ka price rahega. Coupon code CA500 aap use kar sakte ho website ke upar jaake. So you can avail a discount of 500 there. Over to you, Riya. Thank you. Okay, so that is the savior guys, so make sure you do it. And coming on to quantitative aptitude,
इसमें भी मैंने ट्राई किया है कि आपके जो वेटेज के हिसाब से चैप्टर्स है उसको एंड हार्ड एंड इजी के कॉम्बिनेशन को एक लाइन में रखकर आपके लिए डेली शेड्यूल बनाया जाए, अलोंग विथ द कंसिडरेशन कि आपको किसी चैप्टर में कितना टाइम लगता है करने के लिए. सो सबसे पहले, जैसे मैंने पहले लॉ में भी बताया था, शुरू में आप में नया जोश, शुरू में आपको कोई भी नया सब्जेक्ट चालू करने के टाइम पे बहुत ज्यादा जोश होता है. तो उस टाइम पे अगर आप कोई ऐसा सब्जेक्ट उठाओ जो ट्रिकी हो सकता है, कोई ऐसा चैप्टर उठाओ जो ट्रिकी हो सकता है, तो आई थिंक दैट विल वर्क वंडर्स. तो सबसे पहले डे वन पे आप मैथमेटिक्स और फाइनेंस, जो कि पहले टीवीएम हुआ करता था, वो है नंबर सीरीज, कोडिंग, डिकोडिंग, ऑड मैन आउट, डायरेक्शन टेस्ट एंड जो कि बहुत बेसिक है, जो दोनों मिलाकर जितना टाइम आपको मैथमेटिक्स और फाइनेंस के लिए लगेगा इंडिविजुअल एक चैप्टर के लिए, उससे भी कम टाइम आपको ये दोनों चैप्टर्स इंक्लूड करके लगेगा. सो दिस इज आई थिंक एन अप्रोप्रिएट बैलेंस. डे टू में आप रेशियो एंड प्रोपोर्शन कर सकते हो, इक्वेशंस कर सकते हो, लीनियर इनइक्वालिटीज कर सकते हो, जो कि तीनों भी मैथ्स के हैं, कोर मैथ्स के. जैसे ऊपर एक मैथ्स का था एंड दो लॉजिकल रीजनिंग के थे, यहाँ पर आप तीनों भी मैथ्स के करोगे बिकॉज तीनों कहीं ना कहीं मैनेजेबल हो जाते हैं इन द 6-6 आवर गैप्स ऑफ योर डे. एंड देन कम्स स्टैटिस्टिक्स का एक हेवी चंक. तो डे थ्री पे बिकॉज आपने मैथ्स पहले दिन बहुत कर लिया, अब आप स्टैटिस्टिक्स पे शिफ्ट करोगे. मेजर्स ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी एंड डिस्पर्शन और स्टैटिस्टिकल डिस्क्रिप्शन ऑफ डेटा एंड सैम्पलिंग, इन दोनों को करके आप जब थक जाओगे तो लॉजिकल रीजनिंग का बीच में एक बेसिक सा सीटिंग अरेंजमेंट्स का चैप्टर उठा सकते हो. नाउ इसमें आप ध्यान रखना कि जब भी आप पढ़ोगे स्पेशली स्टैटिस्टिक्स, प्लीज मेक श्योर कि आप फॉर्मुले लिख कर रखो, बिकॉज स्टैटिस्टिक्स में बहुत लोगों का यही गुफ अप होता है. ठीक है, डे फोर में आप परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन करोगे एंड देन सीक्वेंस इन सीरीज, सेट्स एंड रिलेशंस, विच शुड बी मैनेजेबल. परम्यूटेशन एंड कॉम्बिनेशन इज सॉर्ट ऑफ इम्पॉर्टेंट, तो उस पर ध्यान देना, इट माइट गेट ट्रिकी. डे फाइव पे आप 5 चैप्टर्स करोगे जो कि सारे ही नॉट वेरी बिग एंड नॉट वेरी इंपॉर्टेंट है, कोरिलेशन एंड रिग्रेशन, इंडेक्स नंबर्स, इंडाइसेस एंड लॉगरिथम्स एंड कैलकुलस, जो मुझे पता है आप देख के अनदेखा कर देते हो. एंड देन डे 6 एट द लास्ट डे जब आपको पढ़ने मिलेगा सही से, दैट इज प्रोबेबिलिटी, थियोरेटिकल डिस्ट्रीब्यूशन, जो कि दोनों रिलेटेड है, तो आपको एक ही दिन में कवर करने में आसानी होगी. एंड देन सपोर्टेड बाय इजी सा लॉजिकल रीजनिंग का बचपन से पढ़ता आया हुआ चैप्टर, ब्लड रिलेशंस. ठीक है, अपने चाचा मामा का तो जानते हो ना, बस उसी तरीके से फ्लो चार्ट बना के ब्लड रिलेशन सॉल्व कर लेना. नाउ जैसे मैंने बोला कि मैंने मैथ्स का डेली शेड्यूल जो है, डे वाइज शेड्यूल जो है, वो वेटेज के हिसाब से बनाया है, क्योंकि मैथ्स इज समथिंग जिससे कुछ कुछ लोगों को डर लगता है, स्पेशली जिन्होंने 11th-12th में मैथ्स नहीं ली हुई होती है. तो इसीलिए वेटेज वाइज जैसे जैसे आप पढ़ोगे, तो अगर आप एंड में लेथार्जिक भी हो रहे हो तो भी मैनेजेबल हो जाएगा, क्योंकि फिर आप वो डे फोर रिविजन टू में शायद कवर कर लो. उसके बाद में समरी नोट्स, जैसे मैंने स्टैटिस्टिक्स के लिए बताया, आई वुड रेकमेंड मैथ्स के लिए भी कि आप फॉर्मूला बुक बनाना शुरू करो फ्रॉम डे वन. और ये फॉर्मूला बुक एक ऐसी फॉर्मूला बुक होनी चाहिए जो आप 1.5 डे में रिवाइज कर लो एंड देन उसके बेसिस पर फटाफट क्वेश्चन सॉल्व करके प्रैक्टिस कर पाओ. मैथ्स में भी जैसे सुहानी अकाउंट्स के लिए बताया था, प्लीज सॉल्व. मैथ्स इज नॉट समथिंग विच इज टू बी रेड. मैथ्स को पढ़ पढ़ के आपका भला नहीं होने वाला है लाइफ में, टू बी वेरी ऑनेस्ट. उसे सॉल्व करना. नाउ व्हेन आई से सॉल्व करना, प्लीज मेक श्योर कि आप अपने पास मैक्सिमम 2 शीट्स रखो. आई फॉरगॉट टू हाईलाइट इट ओवर हियर, बट मैक्सिमम 2 शीट्स के साथ ही प्रैक्टिस करना, क्योंकि एग्जाम में आपको शीट्स नहीं मिलती है मैथ सॉल्व करने के लिए. एंड आपको क्वेश्चन पेपर के ही लास्ट पेज पे या नीचे नीचे जहाँ स्पेस होता है वहीं पे आपको मैनेज करना पड़ता है, एज फार एज आई एम अवेयर. सो इसीलिए पहले दिन से ही ट्राई करना कि आप बहुत ज्यादा स्पेस कंज्यूम ना करो. ये स्पेस कंज्यूम ना हो इसके लिए बेस्ट थिंग दैट यू कैन डू इज स्टैटिस्टिक्स एंड बाकी सारे चैप्टर्स जो होते हैं जिसमें बहुत लंबे लंबे फॉर्मूला ड्रिवन जो क्वेश्चंस होते हैं, उस चीज के लिए ट्राई इफ यू कैन इनकॉर्पोरेट कैलकुलेटर ट्रिक्स. देर आर वेरियस चैनल्स ऑन यूट्यूब दैट टीच यू हाउ टू यूज द कैलकुलेटर इन अ मोर एफिशिएंट वे, जिससे कि आपका टाइम एग्जाम में सेव होए. ट्रस्ट मी, आई एम समवन जिसका वो जो 2 पेज होते हैं रफ वर्क के लिए, उसमें से हार्डली 1 पेज यूज हुआ होगा, हार्डली, क्योंकि मैंने इतने अच्छे से कैलकुलेटर ट्रिक्स को अपने रिविजन में यूज कर लिया था कि मेरे माइंड ने उसे एक्सेप्ट कर लिया था कि हाँ, जब ऐसा क्वेश्चन आता है तो इसका ऐसे ही सॉल्व करना होता है, फॉर्मूला व्हाट्स दैट. तो लेकिन अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट डिस्क्लेमर, ये सिर्फ तब करना जब आपको पता है कि आपका हाथ सेट हो चुका है कैलकुलेटर पे और आप वो कैलकुलेटर ट्रिक यूज कर पाओगे. अगर वो नहीं है तो प्लीज फॉर्मूला को कभी भूलना मत, फॉर्मूला को कभी भी हिंडसाइड में मत जाने देना, बिकॉज दैट इज समथिंग जो आपका बाद में सेवियर बन जाएगा अगर आप वो कैलकुलेटर ट्रिक में गुफअप कर देते हो तो. ठीक है, सो डोंट होल एंड सोल रिलाई ऑन कैलकुलेटर ट्रिक, बट कुछ कुछ जो आपको लगता है कि यार इसका फॉर्मूला बहुत ही वियर्ड है और इसकी कैलकुलेटर ट्रिक अवेलेबल है, तो प्लीज उसको इनकॉर्पोरेट करना एंड इनकॉर्पोरेट करके अपने रिविजन में उसको बार बार ट्राई करना, ताकि आपके हाथ को आदत हो जाए कि स्क्वायर रूट 12 टाइम्स दबाना है या क्या, व्हाटएवर. ठीक है,
सो कैलकुलेटर ट्रिक्स, जैसे सुहानी ने वापस हाईलाइट किया था दैट कैलकुलेटर इज योर बेस्ट फ्रेंड, प्लीज ट्राई कि आपको यूज हो जाए. एंड द पॉइंट दैट शी सेड कि जो कैलकुलेटर आपने यूज किया है उसी को यूज करें, जस्ट मेक श्योर कि वो कैलकुलेटर इज अलाउड बाय आईसीआई. ठीक है, ऐसा नहीं कि आप सीएफए का कैलकुलेटर लेके तैयारी कर रहे हो अपनी. ठीक है, दैट इज नॉट हाउ इट वर्क्स. जो नॉर्मल कैलकुलेटर होता है, जो अलाउड होता है आईसीआई से, प्लीज मेक श्योर कि आप उसी पे अपना हाथ सेट करें. नाउ एक ऐसी चीज जो बहुत लोग इग्नोर कर देते हैं, लॉजिकल रीजनिंग को बहुत ही सिंपल अज्यूम कर लेना. लॉजिकल रीजनिंग कैन बी द आइसिंग ऑन द केक. पता है, लॉजिकल रीजनिंग अगर आपका स्ट्रॉन्ग हो जाता है और अगर आप उसमें 15 प्लस मार्क्स स्कोर कर पाते हो, विच इज ट्रस्ट मी मैनेजेबल डिस्पाइट नेगेटिव मार्किंग. इट इज एंटायरली मैनेजेबल, क्योंकि इसमें आपको सिर्फ क्वेश्चन को सही से पढ़ना और उसे इंटरप्रेट करके एक फ्लो चार्ट बनाना या व्हाट सो एवर करना है. एंड उसमें 15 प्लस मार्क्स स्कोर करना इज नॉट वेरी हार्ड. प्लीज ट्राई करना कि आप वो जो 40 मार्क्स चाहिए आपको पास होने के लिए, उसमें से 15 मार्क्स कम से कम लॉजिकल रीजनिंग से आने चाहिए. 20/20 हो तो आपको सल्यूट गाइस. बस इसमें एकदम आराम से पढ़ना और इसमें तुक्के मत मारना प्लीज, बिकॉज ये मैनेजेबल हो जाना चाहिए. इसके लिए आपको अगर थोड़ा डिफिकल्ट होता है तो प्लीज ऐसे सेट्स बना लो क्वेश्चंस के, कि ब्लड रिलेशन में जब ऐसे सेट का क्वेश्चन आता है तो मैं ऐसा फ्लो चार्ट बनाऊंगा. अगर मान लो सीटिंग अरेंजमेंट्स में ऐसा होता है तो मैं सर्कल बना बना के सॉल्व करूंगा. जैसा आपको सही लगता है ऐसी कोई एक स्ट्रैटेजी डिवाइस कर लो अपने खुद के लिए. एंड देन विच समथिंग जो कि और एक चीज जो इग्नोर हो जाती है वो है थ्योरी. ट्रस्ट मी, व्हेन इट कम्स टू मैथ्स एमसीक्यूज, स्टैटिस्टिक्स की थ्योरी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है. नाउ व्हेन आई से थ्योरी, इट्स नॉट नेसेसरीली पूरा 4-5 मार्क्स वाले जो इलैबोरेटिव क्वेश्चंस आते हैं, नहीं. जो बेसिक क्वेश्चंस होते हैं कि मीन मीडियन एवरेज के बीच में रिलेशन कैसा बनता है, वो जो 2 mean is equal to 3 median है, व्हाटएवर, मेरे को जजमेंट करना मुझे याद नहीं है, वो जो चीज होती है, वो वाला फॉर्मूला कैसे वर्कआउट करता है, ये क्वेश्चंस के थ्रू प्ले अराउंड करके आईसीआई बहुत सी बार क्वेश्चंस पूछता है. तो इवन इफ यू इग्नोर मैथ्स का थ्योरी, स्टैटिस्टिक्स का थ्योरी इज वेरी इंपॉर्टेंट. तो इंस्टेड ऑफ रीडिंग इट, ट्राई कि आप स्कैनर यूज करके स्टैटिस्टिक्स की थ्योरी कवर कर सको, जिससे कि आपको और ज्यादा ईजी हो जाएगा याद रखना चीजों को. सो दैट इज समथिंग आई थिंक मैथ्स में आपको बहुत हेल्प होगी. बस एक चीज मैं हाईलाइट करना चाहूंगी, अपन ने तीन टुकड़ों में रिविजन को बांटा था, फर्स्ट सेकंड एंड थर्ड. यहाँ पर हम लोगों ने आपको फर्स्ट रिविजन के हिसाब से बताया हुआ है. नाउ व्हेन यू कम टू सेकंड रिविजन, जो आपको 4.5 डेज में करना है, उसके लिए व्हाट यू कैन डू इज डे 1 एंड डे 2 को क्लब कर लो, डे 3 एंड डे 4 को क्लब कर लो, डे 4 डे 5 क्लब कर लो. आपके पास 1.5 डेज स्पेयर रहेगा हैंड में, तो आपका अगर कहीं पर भी स्पिल ओवर होता है अगले दिन के लिए या कुछ छूट जाता है तो यू कैन डेफिनेटली कवर इट. सो दैट इज द रीजन हमने और अलग से 4.5 डे नहीं बताया है आप लोगों को, ताकि आप थोड़ा बहुत उसमें मॉडिफिकेशन करके खुद के लिए पर्सनलाइज कर सको. सो दैट वाज अ डिस्क्लेमर आई वांटेड टू मेक. ओवर टू यू सुहानी. कमिंग टू द डे वाइज ब्रेकअप ऑफ सबका फेवरेट सब्जेक्ट व्हिच इज बिजनेस इकोनॉमिक्स, एंड द सब्जेक्ट एज आई मेंशनड अर्लियर इज वेरी इजी इफ यू actually take care about it from the first day. मेरे केस में मैं honestly बोलूं, मैंने economics का first revision इतना strongly कर दिया था कि second और third revision के वक्त मुझे 4 days बहुत ज्यादा लगे थे. तो मेरा second और third revision 2 days में हो गया था, and फिर मैंने बाकी 2 days because मेरा maths required more time and law required more time, मैंने उनको ज्यादा दिया था. so economics अगर आप first revision में बहुत अच्छे से cover करते हो तो trust me, second or third revision mein you have more days to put in for maths and law instead of economics. So jitne bhi students mein unko genuinely bolungi ki first revision economics ka bahut acche se kare. Year maine apne hisab se maine mere hisab se 6 days ka pura aapke liye schedule banaya hai ki aap kaun sa chapter kab kar sakte hain. थ्योरी ऑफ डिमांड एंड सप्लाई, प्रोडक्शन एंड कॉस्ट, प्राइस डिफरेंसिएशन और नेशनल इनकम और बिजनेस साइकिल, ये 5 अगर आपके हो गए ना फर्स्ट 3 days में तो 60% हो गया आपका. सो मेक श्योर कि आपके फर्स्ट 3 days में जैसे मैंने आपको यहाँ स्केड्यूल दिया आप वैसे ही फॉलो करो, बिकॉज अगर इम्पोर्टेंट चैप्टर्स स्टार्टिंग में क्या होता है कि आपको वो जोश होता है पढ़ने का, सो इम्पोर्टेंट चैप्टर्स हमेशा स्टार्टिंग में कंप्लीट कर देने के. एंड जो चैप्टर्स ईजी है, जिसमें ज्यादा कंसेप्ट्स इन्वॉल्व नहीं है, जिसमें ज्यादा ब्रेन स्ट्रॉमिंग नहीं है, वो आप एंड के लिए रख सकते हो. बट फर्स्ट 3 days में कंप्लीट द चैप्टर्स विच आर कंपेरेटिवली डिफिकल्ट, विच कंपेरेटिवली टेक मोर टाइम और जिसका वेटेज भी कंपेरेटिवली ज्यादा है. सो दिस इज द 6 days का ब्रेकडाउन. लास्ट डे में फॉर इकोनॉमिक्स, बिकॉज इट्स एन एमसीक्यू ओरिएंटेड सब्जेक्ट, मेक श्योर आप
जितना हो सके उतना सॉल्व करो. इन माय केस मैं स्कैनर बहुत यूज करती थी फॉर इकोनॉमिक्स एंड मैथ्स, बिकॉज स्कैनर्स में आपको हर एक चैप्टर वाइज लास्ट 7 इयर्स और 10 इयर्स के पास्ट या क्वेश्चन दिए होते हैं, तो उससे मुझे बहुत बेनिफिट होता था. एंड जैसे रिदम मेंशन्ड द लक्ष्य बैच, वैसे ही मैं भी टेस्ट सी आई मीन फॉर मी मैथ्स एंड इकोनॉमिक्स के जितना हो सके उतना मैं टेस्ट सीरीज सॉल्व करती थी. बिकॉज अब जितनी बार भी पढ़ लोगे वो कंसेप्ट या वो थियोरी, बट एमसीक्यूज में वो लोग कुछ अलग ही पूछते हैं. तो अगर आपने प्रैक्टिस अच्छे से नहीं किए है इकोनॉमिक्स के एमसीक्यूज, तो आप गूफ अप कर दोगे व्हेन यू आर एक्चुअली सॉल्विंग इन द फाइनल पेपर. सो इट इज वेरी एसेंशियल कि आप टेस्ट सीरीज जितना हो सके, मॉड्यूल के जितने एमसीक्यूज हो सके, वो सब सॉल्व करें. इधर देर आर जितने भी स्टूडेंट्स हैं, आई विल बी टेलिंग यू कि एग्जेम्पशन इन इकोनॉमिक्स इज इजी. मतलब अकाउंट्स मैथ्स और लॉ में अगर डिफिकल्ट एग्जेम्पशन है, तो इकोनॉमिक्स में इतना ही इजी है एग्जेम्पशन. ट्रस्ट मी, एग्जेम्पशन एम करो इकोनॉमिक्स के लिए. अगर आप एग्जेम्पशन इज स्कोरिंग 60+ इन अ पर्टिकुलर सब्जेक्ट, तो आप अगर 60+ से कि आपको आपका मैथ्स और लॉ वीक है, तो आपको उसमें 40-40 मिले. बट अगर आपका अकाउंट्स एंड इको स्ट्रॉन्ग है, तो आपको 60-60 मिले, तो वो 200 हो जाएगा, जिससे यू विल बी एबल टू पास इट. सो अगर आपका मैथ्स वीक है तो इकोनॉमिक स्ट्रॉन्ग बनाओ, लॉ वीक है तो अकाउंट स्ट्रॉन्ग बनाओ. तो एटलीस्ट 4 सब्जेक्ट्स में से अगर आप 2 सब्जेक्ट में भी 60+ टारगेट करते हो, तो दैट विल कवर योर वीकर सब्जेक्ट्स. दैट इज व्हाट एग्जेम्पशन मीन्स. तो एम करो कि आप इकोनॉमिक्स में 60+ लाओ, और वो एमसीक्यूज में 60+ लाना इज ईजी. दैट विल ओनली हैपन जब फर्स्ट आपके कंसेप्ट क्लियर हो, सेकेंड आपने अच्छे से मॉड्यूल रीड किया हो, और थर्ड आपने इनफ प्रैक्टिस की हो. फर्स्ट रिविजन में मैंने आपको बोला कि यू हैव टू गो थ्रू द एंटायर मॉड्यूल एंड यू हैव टू सॉल्व पीछे दिए हुए जो भी एमसीक्यूज है. वो पीछे दिए हुए एमसीक्यूज फर्स्ट रिविजन में ऐसा होगा कि आपके थोड़े रॉन्ग जाएंगे, आपको नहीं समझेंगे. जैसे मैंने अकाउंट्स में बोला था कि रेड मार्क द इम्पोर्टेंट एडजस्टमेंट्स एंड रेड मार्क द इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस, इकोनॉमिक्स में प्लीज रेड मार्क द योर इम्पोर्टेंट द एमसीक्यूज यू कुडंट सॉल्व. जो आप अभी रेड मार्क करोगे ना, वो सेकंड रिवीजन में ट्रस्ट में आपको बहुत बेनिफिट होगा. एमसीक्यूज में स्पेशली अगर आपने से कि 20 MCQs सॉल्व किए एक दिन में, उसमें से आपको 3 नहीं आए, तो आपने अभी रेड मार्क किए, तो आपको सेकंड रिवीजन के वक्त याद रहेगा कि हाँ मेरे को ये नहीं आए थे. अभी अगर आपने अभी रेड मार्क नहीं किया, तो सेकंड रिवीजन में भी वापस यू हैव टू गो थ्रू द एंटायर एमसीक्यू. इट डजंट मेक सेंस एज फार एज इकोनॉमिक्स इज कंसर्न्ड. देर आर 5 न्यू चैप्टर्स जो इकोनॉमिक्स में एड हुए हैं, जो आपके लिए न्यू है इज द न्यू स्कीम में. तो प्लीज मेक श्योर दैट आप वो 5 चैप्टर्स पे फोकस करो. वो मैंने फर्स्ट लाइन में कवर किए थे कि वो कौन से 5 चैप्टर्स है. मेक श्योर आप उसके कंसेप्ट समझो, आप उसकी थियोरी समझो, और आप उसके एमसीक्यूज अच्छे से सॉल्व करो. दूसरी बार मैं रिपीट कर रही हूँ कि प्लीज डोंट टेक इकोनॉमिक्स लाइटली. फर्स्ट रिविजन में अगर अच्छे से इकोनॉमिक्स कम्प्लीट कर दिया, अगर अच्छे से उसके एमसीक्यू सॉल्व कर दिए, तो ट्रस्ट मी सेकेंड और थर्ड रिविजन में इतना हैवी नहीं लगेगा. पर अगर इकोनॉमिक्स जो इजीली ऐसा सब्जेक्ट है जहां आपको अच्छे मार्क्स मिल जाएंगे, उसको अगर आपने लास्ट तक रखा, तो फिर इट विल क्रिएट अ प्रॉब्लम फॉर यू. एंड डोंट फॉरगेट टू सॉल्व द आरटीपीज, एमटीपीज, आई मीन एमसीक्यू बेस्ड है. जितना हो सके उतना अलग अलग क्वेश्चन सॉल्व करो, अलग अलग टेस्ट सीरीज सॉल्व करो. दैट इज द ओनली, दिस इज द ओनली वे विच कैन हेल्प यू गेट गुड मार्क्स. सेकेंड रिविजन में यू कैन फोकस ऑन द रेड मार्क्ड एमसीक्यूज एंड फोकस ऑन द न्यूली एडेड चैप्टर्स. बिकॉज न्यूली एडेड चैप्टर्स है, उसके आपको पास्ट ईयर क्वेश्चंस नहीं मिलेंगे, उसके लास्ट ईयर में आरटीपीज एमटीपीज में कुछ क्वेश्चंस नहीं मिलेंगे. जो भी आपका बेस रहेगा वो आइदर टेस्ट सीरीज में आपको जो एमसीक्यूज दिए रहेंगे वो रहेगा, और मॉड्यूल के एमसीक्यूज रहेगा. आपको उसके अलावा आपके पास कोई बेस नहीं रहेगा कि मैं कहाँ से एमसीक्यूज पढ़ूँ. तो सेकेंड रिविजन में मेक श्योर कि अगर आपने कोई टेस्ट सीरीज ली है, तो आप वो सॉल्व करें, या फिर मॉड्यूल के एमसीक्यूज फॉर द न्यूली एडेड चैप्टर्स अच्छे से सॉल्व करें. एंड ट्रस्ट मी, इकोनॉमिक्स इज समथिंग वेर यू विल बी एबल टू स्कोर अच्छे से इफ यू, अगर आप अच्छे से ध्यान देते हो. तो ओवर टू यूरिया. Here we'll come to the ABC analysis of, so we have broken down the ABC analysis for each subject, कि ये A marked है, ये B marked है, ये C marked है. A marked पे obviously आपको ज्यादा focus करना है, उसके ज्यादा time देना है, उसको
I mean, that is more important. And B and C marked are comparatively less important. So you guys can take a screenshot and note it down. And jo day-wise hum log ne wo scheduling kiya hai na, wo aise kiya hai ki aapke A marked aur B marked acche se cover ho rahe hai in the first 3 to 4 days. एंड जब आपका सेकेंड रिविजन हो तभी आपको ऑब्वियसली ए मार्क पे ज्यादा फोकस करना है, उसको ज्यादा टाइम देना है. जब भी आपका 1.5 डेज भी बाकी हो तभी यू हैव टू मेक श्योर कि आपका ए मार्क सबसे पहले खत्म हो जाए, सो दैट यू आर डन विद समथिंग जो 60-70% ऑफ मार्क्स कवर करता है, एंड देन यू कैन फोकस इन बी एंड सी मार्क. सो दिस इज समथिंग फॉर अकाउंट्स. यू गाइस कैन टेक अ स्क्रीनशॉट एंड नोट इट डाउन. ओके, तो आई अज्यूम स्क्रीनशॉट्स ले लिया सबने. नाउ व्हेन इट कम्स टू बिजनेस लॉज, जो मैंने पहले भी हाईलाइट किया था, इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट रहता है. उसके बाद में दो छोटे छोटे से एक्ट जो एक एक दिन में मैनेजेबल हो जाते हैं, सेल ऑफ गुड्स एक्ट एंड इंडियन पार्टनरशिप एक्ट, एंड देन कम्स कंपनीज एक्ट जो है छोटा बट विल फेच यू 10-15 मार्क्स, जो अपन ने वेटेज में ऊपर डिस्कस किया था. सो वो वेटेज के बेसिस पे ही आपका कैटेगरी ए बी और सी जनरली होता है. आईसीआई भी यही रिकमेंड करता है, थोड़ा बहुत वेरिएशन के साथ अटेम्प्ट टू अटेम्प्ट. कैटेगरी बी में आते हैं आपके नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट्स एंड एलएलपी एक्ट, विच आर आल्सो मैनेजेबल एंड अपने डे वाइज शेड्यूल में बहुत इनिशियल स्टेजेस में कवर हो जाते हैं, या अगर इनिशियल स्टेजेस में कवर नहीं होता है तो एक ऐसे कॉम्बिनेशन के साथ कवर होता है जिससे आपका ब्रेन उस दिन थोड़ा रिलैक्स रहे. एंड देन कैटेगरी सी में आता है न्यूली इंसर्टेड चैप्टर. ये कैटेगरी सी में काइंड ऑफ इसलिए है बिकॉज इसमें आपके पास ज्यादा रेफरेंस नहीं रहेगा पास्ट क्वेश्चंस का या कुछ, तो आप सब चैप्टर एक दो बार रिवाइज करते चलोगे एंड बस कुछ उसको 10-12 पेजेस में अगर समराइज कर लोगे ना तो बस उतना ही उसको पढ़ने की जरूरत है. एलडीआर बेसिस पे आई डोंट थिंक दैट इज सो मच इम्पोर्टेंट. एंड या सो स्क्रीनशॉट ले लो इसका. एंड नेक्स्ट नेक्स्ट इज बिजनेस मैथमेटिक्स. बिजनेस मैथमेटिक्स में आपका कैटेगरी ए में टीवीएम रेशियो प्रोपोर्शन इक्वेशंस लीनियर इक्वालिटीज आएगा, एंड देन लॉजिकल रीजनिंग पूरा का पूरा कैटेगरी ए है. जैसे मैंने बताया था उसमें 15+ मार्क्स स्कोर करना जरूरी है, एंड उसके लिए उसको बिना मिस आउट किए 100% जो उसका सिलेबस है वो कवर करना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है. स्टैटिस्टिक्स में भी अपन ने डिस्कस किया था, वो सारे चैप्टर्स आर मार्क्ड एज कैटेगरी ए, जो मैनेजेबल भी होते हैं एंड जो आपके मार्क्स भी फेच करते हैं, तो उसे बिल्कुल छोड़ के मत जाना. नाउ कैटेगरी बी एंड कैटेगरी सी, एज यू कैन सी आई डोंट नीड टू रिइटरेट इट. एक चीज जो मुझे चैट सेक्शन में दिखी थी, आई वुड जस्ट से वन थिंग, जिसका जिसका सिलेबस कंप्लीट नहीं हुआ है या उनको लगता है कि मार्च एंड तक भी कंप्लीट नहीं होगा, तो ऐसे बच्चों के लिए जिनका सिलेबस पीछे पीछे चल रहा है, जो अपना फर्स्ट रिविजन सेकंड रिविजन थर्ड रिविजन है ना, तो आपका शायद थर्ड रिविजन नहीं हो पाएगा, फर्स्ट एंड सेकेंड हो जाएगा. बट फर्स्ट में आप 6.5 डेज पर सेक्रीफाइस मत करना. अगर पुल अप कर सकते हो तो ठीक है 5.5 डेज में करना, बट उससे कम टाइम पर सब्जेक्ट डेडिकेट मत करना, क्योंकि आपका फर्स्ट रिविजन आपका बेस स्ट्रांग बनाएगा. सेकेंड रिविजन में आपको चाहिए तो यू कैन, आपको फर्स्ट रिविजन में बहुत मेहनत करनी पड़ेगी टू कट डाउन द नंबर ऑफ डेज दैट यू नीड हर चैप्टर को कवर करने के लिए या हर सब्जेक्ट को कवर करने के लिए, और उसके बेसिस पे आप अपना जो रिविजन नंबर 2 है उसके नंबर ऑफ डेज 3.5 या 4 व्हाटएवर यू फील कर सकते हो, और दो पेपर सॉल्व करने की जगह आप मे बी एक पेपर सॉल्व कर सकते हो एंड देन टेस्ट सीरीज साथ साथ कर सकते हो, ताकि आपका हाफ फुल व्हाटएवर द सिलेबस पोर्शन इज दैट गेट्स कवर्ड. एंड देन जो आपका रहेगा आपके लिए फिर सीधा 1.5 डे आएगा. तो ऐसे बच्चों को मैं रेकमेंड करूंगी कि आपके 1.5 डेज वाली तैयारी सही से करना, बेसिस योर नोट्स, बेसिस द क्वेश्चंस मार्क्ड जो आपको लास्ट डे पे करने हैं. एंड कैटेगरी एबीसी ऑफ मैथ्स इज क्लियरली इन फ्रंट ऑफ यू, सो प्लीज टेक अ स्क्रीनशॉट. एंड जब भी आप प्लान करोगे अपने सबसिक्वेंट रिविजन्स भी, तो ट्राई करना कि आप सबसे पहले और सबसे फोकस्ड मोड में कैटेगरी ए एंड बी जरूर से कर ले, और जिनको ऐसा लग रहा है कि उनका सिलेबस कवर नहीं हो पाएगा, यू कैन फॉर द टाइम सेक इग्नोर कैटेगरी सी. Coming to business economics, category A में as I said theory of demand and supply, production and cost, price differentiation, national income, वो सब category A में आता है. तो just make sure कि आप वो अच्छे से complete कर दो. And again I'm saying कि first revision में अगर आप ऐसे ही जाओगे कि category A का पहले हो गया तो 60-70% chunk आपने cover कर दिया. And B and C का मतलब if you follow the way I have mentioned first revision से ही, तो आपका economics का base बहुत अच्छा बहुत अच्छे से बन जाएगा. And second and third revision में बहुत easily cope up कर सकोगे. So yeah, you can take the screenshot for the same. And 1.5 days का when it is concerned about business economics, so just make sure कि आपने जो रेड मार्क किए थे वो, एंड जो जैसे जो नए चैप्टर्स हुए हैं, 5 नए चैप्टर्स जो ऐड हुए हैं उस पे ज्यादा फोकस करो.
एंड डिमांड एंड सप्लाई प्रोडक्शन एंड कॉस्ट, उसके सबने आप सबके जिसने आप जो आपने रेडमार्क किए थे वो, और उसके इम्पोर्टेंट कंसेप्ट और ग्राफ्स को एक बार देख लो जो आपको डायग्राम्स और वो सब दिए रहते हैं मॉड्यूल्स में, तो वो यू कैन कवर इन 1.5 डेज. सो दिस इज इट फॉर इकोनॉमिक्स. रिदम एक बार अकाउंट्स का दिखाना, एक बार सभी सब्जेक्ट्स का एक बार एबीसी एनालिसिस रिपीट कर दो. ठीक है, मैं एक बार स्क्रीनशॉट के लिए टाइम दे देता हूँ, रिपीट कर देता हूँ. गाइस जिसको भी स्क्रीनशॉट चाहिए सो यू कैन टिकट नाउ. गाइस टेस्ट सीरीज बाय जरूर करना, वो बहुत ज्यादा हेल्पफुल करेगा आपको. और कैसे बाय करने पूरा प्रोसेस हम इसके बाद देखेंगे, लाइक एट द एंड ऑफ द सेशन आफ्टर अ गुड दैट वी हैव, मैं आपको लाइव जाके बता देता हूँ कि आपको बाय कैसे करना. बिल्कुल बिल्कुल. आई थिंक अच्छा सेशन था सबको, आएगा सब कुछ क्लियर हो गया रहेगा, कैसे प्रिपेयर करना है, क्या पढ़ना है, क्या नहीं पढ़ना है, किस चीज पे फोकस करना है, कहाँ कम ध्यान देना है. सो आई थिंक वे आर वेरी गुड सेशन बाय आवर स्पीकर्स एंड थैंक यू बोथ ऑफ यू फॉर बीइंग हियर एंड गाइडिंग द स्टूडेंट्स. सो एक कोट है बाय द ग्रेट बेंजामिन फ्रैंकलिन की, बाय फेलिंग टू प्रिपेयर यू आर प्रिपेयरिंग टू फेल. इट हाइलाइट्स बेसिकली द इम्पोर्टेंस ऑफ प्रिपरेशन पार्ट. आप लास्ट के 8 दिन में जब आप पेपर देने जाओगे क्या करते हो, शायद उतना मैटर नहीं करता जितना आप ये 68 डेज या 100 डेज के अंदर करोगे. अगर आपने ये प्रिपरेशन स्टेज को ईज कर लिया, दैट मीन्स कि आप फाउंडेशन एग्जाम्स को ईज करने वाले हो. एनी विच वीज वो मैटर नहीं करने वाला कि आपने लास्ट के 8 दिन में क्या किया क्या नहीं किया, कुछ मैटर नहीं करेगा अगर आपने इस 100 डेज के अंदर ईज कर लिया. सो ये सेट, अगर कुछ भी हेल्प चाहिए तो चार्टर्ड स्टडीज डेफिनेटली देयर टू हेल्प यू गाइस. सो अभी जस्ट मैं एक बार जो अपना टेस्ट सीरीज बैच है हाउ कैन यू बाय दैट, अपन एक बार वो चेक कर लेते हैं सो दैट उसके लिए भी कोई कंफ्यूजन नहीं हो कि प्रोसेस क्या है टू बाय दोस टेस्ट सीरीज थिंग. इज माय स्क्रीन विजिबल प्रॉपरली, इज द वेबसाइट विजिबल ऑफ चार्टर्ड स्टडी? हाँ हाँ चलेगा सही एकदम. सो दिस इज बेसिकली ये जो लिंक है यहाँ पे, ये testseries.chartedstudies.in, you have to go on this website, go for the option buy test series, select the courses chartered accountancy CA foundation and search test search. So here you will get two batches, the first one is Safalta and the second one is Lakshya batch. In Lakshya batch you will basically get the mentorship sessions as well, you will get your one session every day, like every week, so you can enroll for this course. Plus jab aap yahan pe aa rahe ho, सो कूपन कोड आप यहाँ पे अप्लाई करोगे CA500 का, एंड जैसे आप CA500 का कोड अप्लाई करोगे यू विल गेट अ फ्लैट डिस्काउंट ऑफ 500, एंड उसके बाद आपको सिर्फ पे नाउ करना है. सो बहुत ही बेसिक सा प्रोसेस है टू बाय द टेस्ट सीरीज, और ये वेबसाइट लिंक आपके साथ ग्रुप में शेयर कर देंगे. जतिन शेयर कर देना प्लीज. हाँ मैं करता हूँ एक सेकेंड. सो आई थिंक वी आर गुड टू गो फॉर द Q&A पार्ट. सो अभी just don't post the questions in the chat section, I am opening the Q&A pool for you guys, so aap wahan pe apne questions dal sakte ho. Yep, the Q&A section is open guys, so you can ask the questions to the speakers. Koi question nahi hai kisi ko bhi? ओपन है ना Q&A? दो लोगों ने आई गेस हैंड्स रेज करा है. गाइस देयर इज अ विंडो ओपन, आपको उसमें क्वेश्चन टाइप करना है इफ पॉसिबल. ओह या रिया मैम, नोट्स वाला पॉइंट बता दीजिए आपने कैसे बनाए थे. मैं पूछ सकती हूँ आपके सब्जेक्ट की बात कर रहे थे? आई एम अज्यूमिंग लॉ, बट फिर भी एक बार ठीक है मैं लॉ के लिए एक बार बता देती हूँ. लॉ के लिए मैंने फर्स्ट डे से एक चीज करी थी कि मैंने एक नोटबुक बनाई थी जिसमें मैंने एक्ट वाइज समरी करी थी चीजों की, एक टेबुलर फॉर्मेट में वो बुक मैंने बनाई थी. द फर्स्ट कॉलम यूज टू बी सेक्शन नंबर, जो मार्जिन में डाल दो चाहिए तो, बिकॉज आपको प्रोविजन के लिए जगह रखेगी लगेगी.
सेकेंड वाला जो आपका कॉलम होता है ना, उसमें आप वो सेक्शन में एग्जैक्टली क्या बताया गया है उसको एक शॉर्ट में लिख दो, एक इस तरीके से कि जब अगर आपका मन करता है सेक्शन नंबर कोट करने का तो आपको याद आ जाए कि राइट्स किसमें थी, रिस्पॉन्सिबिलिटीज किसमें थी, सो एंड सो किसमें था. तो इसीलिए एक छोटी समरी टाइप में सेक्शन का नाम दे दो, एंड देन सेक्शन के प्रोविजन वाले कॉलम आप बनाओगे, थर्ड कॉलम विल बी प्रोविजन का, जिसमें आप वो प्रोविजन को ब्रेक डाउन कर एक अपने बेसिक अंडरस्टैंडिंग से लिखोगे यूजिंग द कीवर्ड्स, कि कोई भी अगर इस सेक्शन रिलेटेड क्वेश्चन आता है तो उसमें जनरली जनरली क्या क्या कवर होता है, इस प्रोविजन में क्या कवर होता है, इस सेक्शन में क्या प्रोविजन कवर होता है. तो हाँ, इस तरीके से आप लिखोगे तो हो जाएगा. बस इसमें कंसिस्टेंसी रखनी पड़ेगी गाइस, बिकॉज आप, मुझे पता है लिखते लिखते अगर आप बोर हो जाते हो ना तो फिर वो कंटिन्यू नहीं हो पाएगा, एंड देन 1.5 डे के लिए आपके पास कोई मटेरियल नहीं रहेगा जो आप रेफर कर सको. तो इसमें अगर कंसिस्टेंसी रख सकते हो तो ही स्टार्ट करना, अदरवाइज देन डिवाइस योर ओन मेथड. सेकेंड क्वेश्चन है कि डेली कितना आज स्टडी करना चाहिए, एनी वन ऑफ यू कैन गो. ठीक है, फॉर मी एज फार एज आई एम, आई डोंट बिलीव इन स्टडिंग आवर्स के बेसिस पे. मैं घंटे गिन के नहीं पढ़ती हूँ, मैं डेली का एक टारगेट सेट करती हूँ कि मुझे इस दिन में ये चैप्टर या ये चैप्टर्स या ये यूनिट्स कवर करने हैं, एंड देन उसको चाहे कितना ही टाइम लगे ना. फॉर एग्जाम्पल, मुझे वो यूनिट्स के लिए 4 घंटे लगे, तो आई गिफ्ट माई सेल्फ या आई ब्लेस माई सेल्फ कि ठीक है, आज का दिन मेरा बचा हुआ पूरा दिन फ्री है. तो प्रेज योर सेल्फ वेन यू कवर इट फास्ट, और अगर आपको किसी यूनिट्स में 8 घंटे लगते हैं तो देन 8 घंटे बैठने की भी हिम्मत रखो. दैट इज वॉट आई फील. सो एनी ऑफ यू? I think I completely agree with you, Riya. I mean, this is how it is. अगर आज टारगेट करोगे कि नहीं 10 घंटा पढ़ना है, 12 घंटा पढ़ना है, that's not how it works. As Riya said, अपना ये करो कि मेरे को ये आज इतने चैप्टर्स करने हैं, और अगर कर दिए तो गिफ्ट योरसेल्फ दी टाइम. सो आई थिंक यू हैव रियली मेंशन इट अच्छे से. स्टिक टू योर टू डू लिस्ट, दैट्स ऑल. नेक्स्ट क्वेश्चन इज, बिजनेस लॉ की केस स्टडी कैसे करें टाइम के अंदर? हाँ, ऑलराइट, वेरी गुड पॉइंट यू रेज्ड शार्दुल, थैंक यू फॉर दैट. मैं ये एग्जाम ओरिएंटेड पॉइंट्स में ये बताना चाहूंगी कि जब भी आपको केस स्टडी रिलेटेड क्वेश्चंस आते हैं ना, तो सबसे पहले तो ट्रेस इट बैक. केस स्टडी की जब तक आप प्रैक्टिस नहीं करोगे ना, आपको इमीडिएटली रियलाइज नहीं होगा. तो सबसे पहले जब आप केस स्टडी की प्रैक्टिस करोगे तो आपको समझ आ जाएगा कि कौन से प्रोविजन से रिलेटेड जनरली कैसे क्वेश्चंस बनते हैं. और उसके बाद में जब आप एग्जाम में रहोगे, सबसे इंपॉर्टेंट से सबसे ध्यान देकर अपने क्वेश्चन की लास्ट लाइन पढ़ना. आपको लास्ट लाइन सबसे पहले बता देगी कि किस एक्ट का क्वेश्चन है और एग्जैक्टली वो आपसे क्या जानना चाहते हैं. तो जैसे ही आपको ये समझ में आ जाएगा, देन आप उस लाइन में सोचना चालू कर दोगे. अब जैसे ही आपने उस लाइन में सोचा, आपको एक मिलता जुलता प्रोविजन याद आया. अगर आपको प्रोविजन सेक्शन नंबर याद आता है, फेयर इनफ. नहीं आता है, नहीं. आप उसको लिखोगे कैसे? सबसे पहले आप लिखोगे कि सो एंड सो सेक्शन ऑफ कंपनीज एक्ट 2013 स्टेट्स दैट. तो आप पहला पैराग्राफ लिखोगे अपना, नहीं सॉरी, पहला पैराग्राफ आप फैक्ट्स ऑफ द केस लिखोगे, जिसमें आप वो क्वेश्चन को ही एक समरी फॉर्मेट में बता दोगे. इसकी कोई जरूरत नहीं होती है इन एन आइडियल सिचुएशन, बट लॉ के आंसर्स जितने लंबे हो ना उतने अच्छे लगते हैं, ऐसा मानना होता है बच्चों का, इसलिए लिखते हैं अपन फैक्ट्स ऑफ द केस. तो बेटर रहता है समराइज करने के लिए भी. सो फैक्ट्स ऑफ द केस आप लिखोगे. जैसे जैसे आप फैक्ट्स ऑफ द केस लिखोगे, आपको खुद को समझ में आएगा कि ये किस तरफ इशारा कर रहा है. देन आप उससे रिलेटेड जो भी प्रोविजन है जो आपको लगता है आंसर देगा, वो आप प्रोविजन कोट करोगे. अब उसके बाद में आप लिखोगे कि इससे मिलती जुलती कोई केस स्टडी है क्या जो आपने पढ़ी है, कोई केस लॉ है क्या जो एस्टैब्लिश्ड है. अगर हाँ, तो आप वो प्रोविजन के एंड में लिख दोगे कि द टर्म्स ऑफ द केस स्टडी आर और द टर्म्स ऑफ द सिचुएशन आर रिलेटेड टू सो एंड सो केस लॉ. ऐसा एक लाइन लिखना है, लिख दो. इसके कोई ब्राउनी पॉइंट्स नहीं होते, बस एक इंप्रेशन मार्क करता है. एंड देन द थर्ड पैरा विल बी एप्लीकेशन ऑफ द प्रोविजन. नाउ ये प्रोविजंस ऊपर मेंशन किए हुए फैक्ट्स से कैसे रिलेट करते हैं, वो चीज आप लिखोगे. और बाद में एक कंक्लूजन डिवाइस कर दोगे कि ऐसा ऐसा अप्लाई हो रहा है ये प्रोविजन, इसकी वजह से ये इम्पैक्ट हो सकता है, ये आउटकम निकल सकता है. नाउ व्हेन यू डोंट अंडरस्टैंड कि कौन सा प्रोविजन एग्जैक्टली अप्लाई हो रहा है, तो गाइस बेसिक कॉमन सेंस यूज कर कम से कम कंक्लूजन लिख के आना आंसर में. उसको छोड़ मत देना, बिकॉज आपको समझ आ जाता है कहीं ना कहीं कि वो अच्छा कर रहा है बुरा कर रहा है, अगर अच्छा कर रहा है तो क्या चीज है, और बुरा कर रहा है तो क्या पेनल्टी या क्या हो सकता है. सो हाँ, एक हाथ मार्क ही सही, बट ट्राई फॉर दैट. Next question is, ma'am, I am having fear for law only. So, shall I study only from my faculty's question bank, which is only of questions, or shall I go with the module?
ओके तो मैं अज्यूम कर रही हूँ शिवम कि आपकी जो फैकल्टी उन्होंने आपको एक नोट्स की भी बुक दी होगी जिसमें प्रोविजंस और लिखे होंगे, तो जब आप फर्स्ट टाइम पढ़ोगे ना तो वो प्रोविजन की बुक से चाहिए तो आप प्रोविजंस पढ़ लो, क्योंकि वो एक बहुत स्ट्रक्चर्ड मैनर में होते हैं कि इसके बाद ये रिलेट होता है, तो इसीलिए फैकल्टी वैसे पॉइंट्स देती है। लेकिन साथ साथ अपनी मॉड्यूल को खुला रखो, क्योंकि कभी कभी पॉसिबल होता है कि फैकल्टी को कुछ चीज पर्टिकुलर रेलिवेंट नहीं लगती है तो वो उसको उड़ा देते हैं। बट फर्स्ट रिविजन में आई वोंट रेकमेंड यू कि आप वो चीजें उड़ा दो, आप वो भी पढ़ लो, तो जो भी पॉइंट मिस आउट हो रहे हैं आपको एक तो वो समझ आ जाएगा, एंड देन वो पर्टिकुलर प्रोविजन से रिलेटेड इलस्ट्रेशंस जो बहुत फैकल्टी को शायद बेसिक लगे पर आपको अंडरस्टैंडिंग डेवलप करने में इंपॉर्टेंट लगे वो मिस आउट हो सकते हैं। तो साथ साथ जब आप मॉड्यूल रखोगे ना तो आपको वो इलस्ट्रेशंस वहां की वहां मिल जाएंगे जिससे आपका प्रोविजन ज्यादा स्ट्रॉन्ग बिल्ड होगा। नाउ दिस इज अबाउट प्रोविजन पार्ट। व्हेन यू कम टू क्वेश्चन, यस आई वुड 100% रेकमेंड फॉलोइंग अ क्वेश्चन बैंक और रीडिंग थ्रू अ क्वेश्चन बैंक या कंपाइलर फॉर दैट मैटर। इससे आपको क्या होगा ना, 10 जगह भटकना नहीं पड़ेगा कि मॉड्यूल के भी क्वेश्चंस करना है, आरटीपी के भी करना है, एमटीपी भी करना है, प्रीवियस ईयर के भी करना है, भटकना नहीं पड़ेगा और आपको एक ही जगह पे चैप्टर वाइज क्वेश्चंस मिल जाएंगे। तो आपका जैसे ही यहाँ प्रोविजन एंड चैप्टर पढ़ना हुआ, थोड़ा सा ब्रेक लिया, क्वेश्चंस पे जंप कर लिए, तो आपका हाथों हाथ जब चलेगा ना तो आपका अंडरस्टैंडिंग स्ट्रॉन्ग बिल्ड हो जाएगा। सो या गो अहेड विद क्वेश्चन मैम। कंबाइनिंग द नेक्स्ट 3 क्वेश्चंस की मैथ्स के रिलेटेड है, रिविजन टाइम मेंटेन नहीं कर पाते, फिर मैथ्स को बेस्ट वे में कैसे प्रिपेयर करें और हाउ टू डील विद टाइम इन मैथ्स, व्हिच बेसिकली द क्वेश्चन ऑफ हाउ टू डील विद मैथ्स इन टाइम। यस, हाउ टू सॉल्व दिस 100 क्वेश्चंस इन 2 आवर्स। ओके, मैथ्स के एग्जाम में, थैंक यू सो मच फॉर ब्रिंगिंग दिस पॉइंट, मैथ्स के एग्जाम में टाइम मैनेजमेंट इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग आपके लिए। मतलब आर या पार वाला खेल हो सकता है, आपने टाइम कितने अच्छे से मैनेज किया। अगर आप गलती से भी कोई ऐसे क्वेश्चन पे अटक गए जो आपको नहीं आ रहा है और आप वही करते रह गए तो आपको पता भी नहीं चलेगा कि आप कितने वो क्वेश्चंस मिस आउट कर रहे हो जो आपको आते हैं। तो जब आप रिवाइज कर रहे हो एक टाइमर सेट करके रख दो कि इस चैप्टर पे आइडियली इतना इतना टाइम लगना चाहिए। नाउ फॉर एग्जांपल मेरा लॉजिक ऐसे चलता है कि ये पर्टिकुलर चैप्टर है ये 15 मार्क्स होल्ड करता है, तो 15 मार्क्स के लिए अगर मैं सेट करूँ या एक चैप्टर मैंने प्रैक्टिस बेसिस पे कर लिया कि इसके लिए ये 15 मार्क्स का होल्ड करता है, इसके लिए मैंने ज्यादा से ज्यादा 3 घंटे 4 घंटे इन्वेस्ट करने चाहिए, इससे ऊपर नहीं, तो आप वो टाइम पे स्टिक करो। आप हर एक पॉइंट को, हर एक टाइप के क्वेश्चन को एक स्ट्रिक्ट टाइम सेट करके रख दो। और जनरली होता ये है ना कि अब जैसे हमने डे वाइज प्लान आपको दिया है, तो डे वन में फॉर एग्जांपल मैंने बोला है 4 चैप्टर्स करने। नाउ 4 चैप्टर्स में आप देखो कि पहला चैप्टर कितना सिग्निफिकेंट है, अगर वो मान लो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है तो डेडिकेट आपका फर्स्ट हाफ पूरा उस पर्टिकुलर चैप्टर के लिए, बचे हुए 2 चैप्टर आपको लग रहा है मैनेजेबल है तो सेकंड हाफ ऑफ द डे में वो दोनों चैप्टर्स निपटा लो, और अगर नहीं होता है तो देन आपके पास रात है खींचने के लिए। तो दैट इज समथिंग आई बिलीव यू शुड डू। और मैथ्स में क्योंकि आप सिर्फ और सिर्फ क्वेश्चन सॉल्व कर करके प्रैक्टिस करोगे ना तो चाहे कितनी कर लो वो कम नहीं पड़ेगी, तो बस आपको हार्ड स्टॉप लगाना पड़ेगा कि ठीक है यार अब इससे ज्यादा मैं नहीं कर सकता। सी अंडरस्टैंड कि आप हर हर क्वेश्चन कवर नहीं कर सकते हो दुनिया में जो अवेलेबल है, 10 साइट्स पे भटकना बंद करो। आईसीआई को जैसे सुहानी ने बोला अपनी गीता मानो, आरटीपी एमटीपी पीवाईपीयू, बेसिकली आईसीआई के मटेरियल्स को होल एंड सोल मानो अपना, एंड देन उतने क्वेश्चंस भी अगर आप कर लोगे ना तो इट्स फाइन, आपका 100 में से 60 मार्क्स का पोर्शन वहां से कवर। नेक्स्ट क्वेश्चन इज फॉर द लास्ट क्वेश्चन। एक सेकंड रिदम रिदम रिया जी, एक क्वेश्चन ये था कि कुछ बच्चों को डाउट रहता है कि है ना आईसीआई मॉड्यूल में रहते हैं कि एडिशनल क्वेश्चन है, वो क्या करने इंपॉर्टेंट रहते हैं क्या? एडिशनल क्वेश्चंस अगर आपके वो वाले क्वेश्चंस बन रहे हैं जिसका मैंने पहले बताया था कि बहुत लंबा लंबा सॉल्यूशन जाएगा तो नहीं, अगर उसमें एमसीक्यूज दे रखे हैं तो कर लो, और जो आपको पढ़ते से समझ आ रहा है कि इसका 1 वर्ड आंसर निकलेगा ना तो वो एक बार नजर घुमा लो, तो बेसिकली नजर घुमा लो उसपे से, पूरा पूरा मिस आउट भी मत करो। गो फॉर इट। या नेक्स्ट क्वेश्चन फॉर शिवानी कि इकोनॉमिक्स का रिवीजन करते वक्त स्लीपी जैसा फील होता है, स्लीपी फील होता है। आई एग्री, इकोनॉमिक्स कंटिन्यूअसली पढ़ते हैं तो बहुत पकता है। सो व्हाट आई यूज्ड टू फॉलो इज कि मैं अकाउंट्स करती थी या मैथ्स करती थी ना, सो ऐसा 4-5 आवर्स मैथ्स कर दिया, अकाउंट्स कर दिया तो अभी थक गए, बहुत प्रैक्टिकल हो गया, तो मैंने लास्ट 1 आवर 2 आवर जैसा 20-30-40 एमसीक्यू सॉल्व कर लेती थी इकोनॉमिक्स के, बिकॉज कंटिन्यूस इकोनॉमिक्स करना इट गेट्स वेरी स्लीपी एंड बोरिंग। आई ऑल्सो अग्री विथ यू, आई थिंक जितेंद्र हैज आस्क्ड दिस, आई अग्री विथ यू जितेंद्र कि ऐसा होता है। सो व्हाट आई यूज्ड टू डू इज कि प्रैक्टिकल सब्जेक्ट्स के साथ इकोनॉमिक्स में सॉल्व करती थी, या फिर इकोनॉमिक्स 3-4 घंटे कर लिया तो थोड़ा अकाउंट्स बीच में सॉल्व कर दिया, थोड़ा मैथ सॉल्व कर लिया, सो दैट यू विल हैव अ ब्रेकेज की थोड़ा इकोनॉमिक्स थोड़ा मैथ्स थोड़ा इकोनॉमिक्स थोड़ा मैथ्स। सो अगर आपको बोर होता है तो थोड़े टाइम इकोनॉमिक्स करो एंड 2-3 सम मैथ्स के या फिर 2-3 क्वेश्चंस अकाउंट्स के सॉल्व कर दो, दिस माइट हेल्प। ओके, सो द लास्ट क्वेश्चन दोनों के लिए है,
फिर डिस्ट्रैक्शन से कैसे बचे, कंसिस्टेंसी कैसे मेंटेन करे, डिसिप्लिन में कैसे रहे टू द फॉर द होल पीरियड। आई थिंक देखो इट इज वेरी डिफिकल्ट कि मैं आपको बोलूँ 10 घंटे आप सिर्फ बुक के सामने ही रहो, या फिर ऐसा इम्पॉसिबल है कि 10-12 घंटे मैं बुक खोल के पढ़ू, इट इज नॉट पॉसिबल। तो अब जाओ नीचे जाओ, खेलने जाओ, एक्स्ट्रा करिकुलर करो, उसका कोई आई मीन आई विल नॉट डिनाई कि ऐसा मत करो। ऐसा लोग बोलते हैं ना कि फ्रेंड्स को भूल जाने का, फैमिली को भूल जाने का, सिर्फ पढ़ने का, प्लीज डोंट फॉलो दैट। उससे ना देर आर हायर चांसेस ऑफ यू फेलिंग बिकॉज आप इतना खुद को मेंटली ड्रेन कर लेते हो। सो डोंट डू दैट, जाओ नीचे, फ्रेंड्स को मिलो, फैमिली को मिलो। आई थिंक द ओनली डिस्ट्रैक्शन यू गाइज हैव इज एक तो बहुत नींद आती है, एंड सेकेंड की मोबाइल देखने का मन होता है। दीज आर द मेजर डिस्ट्रैक्शन विद ऑल द स्टूडेंट्स गो थ्रू। मैंने पर्सनली क्या किया था, फाउंडेशन के 2 मंथ्स मेरा मोबाइल चुपचाप स्विच ऑफ करके मम्मी को दे दिया था, और एक छोटा जियो का ना तभी मोबाइल आता था 500 रुपए का, वो छोटा मोबाइल लिया था, उसका सिम कार्ड लिया था, और मेरे क्लोज फ्रेंड्स और फैमिली मेंबर्स को वो नंबर दे दिया था। तो अगर टाइम पास करना है, किसी के साथ फोन पे बात करनी है, आधा घंटा यूज करो, बट ये इंस्टाग्राम स्क्रोलिंग, व्हाट्सएप वो सब मैंने बंद कर लिया था। सो इफ मोबाइल इज समथिंग विच इज डिस्ट्रैक्टिंग यू, सिर्फ सैटरडे संडे व्हाट्सएप और इंस्टाग्राम चालू रखने का, मंडे टू फ्राइडे मम्मी को दे देने का फोन, और वो छोटा डब्बा फोन यूज करने का। आई मीन दिस इज आई ट्रस्ट मी गाइज, इफ यू गाइज आर 90 लोग, जो भी इफ यू गाइज आर लिसनिंग टू मी, दिस इज द बेस्ट थिंग यू कैन डू इज गिविंग अप मोबाइल वीकडेज। की वीकडेज में मैंने मोबाइल दे दिया, एंड लैपटॉप पे सब कंटेंट ले लेती थी मैं, टेलीग्राम मेरा लैपटॉप या फिर टैबलेट पे चालू रहता था, एंड मोबाइल चुपचाप मम्मी को दे दिया। एंड सेकेंड, मैंने सुना है कि पढ़ते वक्त बहुत नींद आती है, मैं डिस्ट्रैक्ट हो जाता हूँ, that this is only because आप proper sleep schedule maintain नहीं करते हैं। 2-3 बजे तक रात को जाके पढ़ते हो, फिर सुबह 12 बजे उठते हो, ऐसे नहीं। मतलब either give yourself proper 8 to 9 hours of sleep, मतलब इज्जत से 12 hours पढ़ रहे हो तो प्लीज इज्जत से 8 घंटे की स्लीप ले लो। I've seen students taking 3-4 hours of sleep, 2 दिन एकदम जोश में पढ़ लेते हो, फिर 3rd दिन से वापस फोर्स हो जाता है लोगों का। तो ऐसा मत करो, अच्छे से टेक प्रॉपर स्लीप, एंड डिस्ट्रैक्शंस जो अगर आपको पता है कि ये मेरा डिस्ट्रैक्शन है, तो देर आर ऑलवेज वेज टू एलिमिनेट इट, टू ट्राई एलिमिनेटिंग इट एट योर बेस्ट, आपके ही हाथ में है एट द एंड ऑफ द डे। और फाउंडेशन तो कुछ भी करके क्लियर करना है, तो अगर वो जज्बा है आप में कि क्लियर करना है, तो डिस्ट्रैक्शन आप उसे एलिमिनेट कर सके। सो दिस इज ऑल। इंस्टाग्राम पूरी तरह से अवॉइड नहीं कर सकते ना, तो फोन के अंदर एक टाइमर आता है 20 मिनट्स पर डे, उसके बाद वो पासवर्ड मांगता है, तो उस स्प्लिट सेकंड 30 सेकंड का जो आपके पास पासवर्ड डालने का टाइम है ना, उसमें अवॉइड करने का ट्राई करो। सो बहुत लोग पूरी तरह से अवॉइड नहीं कर सकते, जैसे मैं हूँ, मैं रील एडिक्ट हूँ, पूरा दिन रील स्क्रॉल होता रहता है, सो वो अभी भी आ जाता है, बट उसको जब करना है तब करना है, जब बंद करना है तब बंद करना आना चाहिए। 20 मिनट्स 30 मिनट्स का पर डे टाइमर लगना, लर्न टू प्रायोरिटाइज एंड यू विल क्लियर सी फाउंडेशन, हर चीज बंद करके नहीं होने। इसमें इवन आई वुड लाइक टू ऐड, सी आई एम वन ऑफ दोस पर्संस जिसने फोकस मोड ट्राई किया है, एंड आई डोंट डू वेल विद दैट। मैं वो जो अलार्म को स्नूज करती हूँ, तो मेरे से वो नहीं। द बेस्ट अलार्म दैट यू कैन नेवर स्नूज इज योर पेरेंट्स, इज योर मदर। तो व्हेनेवर यू फील कि आप, आई एम समवन जिसने फोन नहीं किया था बंद, और आई डोंट इवन थिंक मैं कर सकती हूँ, आई जस्ट कैन नॉट। तो कीप, इवन इफ यू फील दैट यू नीड टू कीप योर फोन विद यू, ले लो, ठीक है। जस्ट वो 2-3 घंटे जब आप एकदम शिद्दत से कोई चैप्टर खत्म करना चाह रहे हो ना, उसके बाद जो एक वो गिफ्ट वाली चीज होती है ना कि हाश, मैंने अब 3 घंटे पढ़ लिया, अब मैं आराम से आधा घंटा टाइम पास कर सकता हूँ। और वो आधा घंटा अगर आपको टहलना है टहल लो, जैसे उसने बताया, आपको गाने सुनना पसंद है, आपको कोई सीरीज देखना पसंद है वो कर लो, बट देन अपने अंदर एक सेल्फ डिसिप्लिन एस्टैब्लिश करो कि हाँ मैंने 3 ही घंटे पढ़ा था, तो आधे घंटे का ही मैं मोबाइल चलाना डिजर्व करता हूँ। अगर आपसे नहीं हो सकता है तो आपकी मम्मी को बता के रखो कि मम्मा मैं भी 20 मिनट सीरीज देख रहा हूँ, या मैं 20 मिनट में 1.5 पे फ्रेंड्स देख रही हूँ, मुझे इसके बाद में टोक देना। और जो मम्मियाँ ताने मारती है ना, ट्रस्ट मी, उसके बाद आप खुद फोन रख दोगे, अगर आप नहीं रखोगे तो आपकी मम्मी लेके चली जाएगी। इफ दैट इज समथिंग वर्क्स फॉर यू, देन ट्राई विद दैट। चलो, सो वी विल एंड द सेशन हियर, खाली थम्स अप दे दो सो दैट वी कैन हैव अ फोटो।